So before I start this session, I have a few instructions for all of you. Right? Instruction number one, we won't talk much, right? I mean, I can talk because I have to deliver, so I'll speak. Communication will be both ways, but then from your side, I expect more communication in the form of signals. Like you can raise your hand. Might be all of you are comfortable with this application Zoom cloud meeting app, so you can use the hand raise option. You can also use the chat box, right? In case both the things are not working well for you, then you can use the mic. Okay, try avoiding using the mic. Use it as less as possible, okay, so that the communication is effective. And secondly, I won't be putting on my headphone often. Most of the time it'll be lying on my neck only, right? I won't put it on my ears. So that was the first rule. In today's workshop, what all can you expect? In today's workshop, we'll be discussing, as it was very much told to you, that we'll be discussing, it's a 90 minutes workshop, right? It's a 90 minutes workshop where we'll be discussing the basics of logarithm. Right. Logarithm is one topic that you have studied in class, might be, which class did you study that? I mean, maybe class 9th, I guess. Right. I think you studied in class 9th. Right. So class 9th mein aapne is topic ko first time padha tha, or whether in IST board or in CBSE board. Right. Mere khayal se state board mein bhi aisa hi hota hai. So 9th mein ye topic hota hai, but aapko pata hai iski importance bahut zyada hai. Right. Right from different exams, ranging from IIT to CAT to GATE to NDA, सारे exams में logarithm की application काफी widely आपको मिलती है. कुछ questions तो straightforward logarithm से ही होते हैं, और बहुत सारे questions logarithm पे based होते हैं, right? So I've tried and compiled some questions from different exams, right? मैं कोशिश करूँगा कि इस workshop के बाद उसकी PDF आप सबको मैं आगे forward कर दूँ, ठीक है? So that PDF will be forwarded to you on your respective WhatsApp, जिससे आपने request भेजा था, मैं वहीं से आपको वो forward कर दूँगा. तो आपको that way आपको questions लिखने में time खराब नहीं करना है, right? The entire PDF will be available to all of you, okay? So that is one rule. The second rule is ये जो मैं अभी record कर रहा हूँ, इसको भी मैं कोशिश करूँगा कि किसी common platform पे, might be YouTube पे, मैं इसको share कर दूँगा, ठीक है? YouTube पे हमारा चैनल भी है, मैं आपको इसके बारे में बता देता हूँ, especially to those students who are joining me for the first time, right? आप लोग YouTube पे मुझे Prep Masters चैनल है, मैं भी इसको टाइप करके बता दूंगा, once I share my screen. तो वहाँ पे आप मेरे से regularly classes वहाँ पे attend कर सकते हैं. YouTube पे भी हमारा different playlist बना हुआ है. Those who are preparing for IIT JEE, उनका IIT JEE का अलग playlist है. Then those who are preparing for placement, उनका एक separate playlist है. Those who are preparing for GATE, CAT, सबका एक separate playlist हम लोगों ने Prep Masters YouTube चैनल पे बना रखा है. So depending on your own ambitions, you can think and you can choose that playlist. ठीक है, आप accordingly उसमें से जाकर के videos देख सकते हैं. So I think it's time when we should start. It's 11:07. We have waited for 7 minutes, right? अब इसके बाद कोई भी participant आएगा तो मैं अब उसको permission नहीं दूंगा अंदर आने का. ठीक है? So let's be very clear about that. Okay, now before I start this, I want ki aap log 1 minute ke liye, aap 1 minute nahi, just 30 seconds ke liye aap sab log apna apna video on karo. I want to click a photograph of everyone else. फटाफट से video on kar lo, only the video, everyone. Let me see how does the window look. Meri laptop ki window kaisi dikhti hai, I want to see that. I'll be sharing it on different social media, jitne bhi mere accounts hain. I'll share it everywhere. Quickly turn on your videos, children, all of you. Now, before we start the class, let me have something to cherish, right? पता होना चाहिए कि यहाँ ये सारे बच्चे क्लास में थे. So अभी भी there are 13 people जिन्होंने अपना वीडियो ऑन नहीं किया है. Please turn on your videos fast so that we can start the class. Just one pick and then we start the class. हाँ, आप लोग अपना अपना हेयर स्टाइल सेट कर सकते हो, राइट? बढ़िया सा हेयर स्टाइल सेट कर लो. आई विल बी शेयरिंग इट ऑल ओवर.
आपके कॉलेज के टीएनपी हेड को भी मैं भेजने वाला हूँ, स्कूल कॉलेजेस के जहाँ जहाँ जो डायरेक्टर्स हैं, जो चेयरमैन हैं, मैं सबको ये भेजने वाला हूँ. तो दे शुड नो दैट यस यू आर लर्निंग इवन ऑन अ संडे, सो दैट्स अ गुड थिंग. सो क्विकली टर्न ऑन योर वीडियो चिल्ड्रेन, 10 पार्टिसिपेंट्स आर देयर जिन्होंने अभी तक अपना वीडियो ऑन नहीं किया है. जस्ट टर्न ऑन योर वीडियो, आई जस्ट नीड वन फोटोग्राफ, दैट्स ऑल, टू शेयर टू डिफरेंट पीपल ऑफ योर रिस्पेक्टिव कॉलेजेस, जहाँ जहाँ से जो जिस कॉलेज और स्कूल से मुझे सपोर्ट मिल रही है, जिन लोगों ने इस मैसेज को आगे सर्कुलेट किया था. I want them to know that yes, you are the ones who have attended the session, right? They should know it. All right. In all, we have 26 people till now, out of which 9 have not used their videos till now. So I won't wait much, right? Next 30 seconds, I'll take a screenshot. अगर आपने अपना वीडियो ऑन किया तो गुड, नहीं ऑन किया तो नहीं किया, राइट? इससे ज्यादा मैं वेट नहीं कर रहा. Okay, I think enough. Let me take a screenshot here. So you can give me a good smile, all of you. That's wonderful. That is wonderful. Okay. You cannot. Okay, no problem. So children, now I'll share my screen, right? Let's start with the class now, right? Let me start with the class now. You can turn off your videos now, right? If you want to keep it on, you can keep it on. Otherwise, I would suggest अपना data unnecessarily ज़्यादा use मत करो. आप अपना video off कर सकते हो, ठीक है? You can turn off your videos. Right? My video will be on, my screen would be shared, but then you can turn off your videos. आप अपना video off कर लो. Ritik Kumar Singh, बेटा अपना video off कर लो. Right, wonderful. So I'm sharing my screen now, children. इस वर्कशॉप को डिजाइन करते हुए मैंने कुछ चीजों का ध्यान रखा है, राइट? मैं आपके साथ शेयर कर लेता हूँ एग्जैक्टली क्या चीजें मैंने ध्यान रखी हैं. नंबर वन कि इसमें अगर आपने लॉक के बारे में कुछ भी नहीं पढ़ा तो भी आपको लॉक के बारे में सब कुछ समझ में आएगा, राइट? और अगर आपने लॉक के बारे में सब कुछ पढ़ रखा है तो भी आप थोड़ा पेशेंस रखना, राइट? आपको अभी से 15 मिनट के बाद बहुत अच्छी अच्छी चीजें जानने को मिलेंगी, ठीक है? सो फर्स्ट 15 मिनट्स बिलोंग टू दोज जिनको जिनका बेसिक थोड़ा सा वीक है, ठीक है? तो पहले बिल्कुल बेसिक कॉन्सेप्ट से हम लोग शुरू कर रहे हैं, राइट? आई विल स्टार्ट फ्रॉम द आई मीन द मोस्ट बेसिक थिंग इन लॉगरिथम विच इज द डेफिनेशन. तो चलो इसको हमें समझना है, राइट? ध्यान रखना बेटा, जब कभी भी आप किसी भी टॉपिक को कॉम्पिटिशन के ख्याल से पढ़ते हो तो उस चीज में ये देखना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है कि आपको उस टॉपिक की अंडरस्टैंडिंग आनी चाहिए, राइट? सिर्फ फॉर्मूले और थ्योरम से बात नहीं बनती, आपकी अंडरस्टैंडिंग उस पर्टिकुलर टॉपिक पे अच्छी होनी चाहिए, आपकी फाउंडेशन बढ़िया होनी चाहिए. तो आओ इसके डेफिनेशन को भी हम समझने की कोशिश करेंगे, राइट? हालांकि डेफिनेशन बड़ा वियर्ड सा है, मुझे बहुत पसंद नहीं है ये, लेकिन फिर भी समझना तो पड़ता है, ठीक है? द लॉगरिथम ऑफ अ गिवन नंबर एक्स इज द एक्सपोनेंट टू विच फिक्स्ड नंबर द बेस बी मस्ट बी रेज्ड टू प्रोड्यूस दैट नंबर एक्स, ठीक है? एक नंबर है बी जो एक फिक्स नंबर कहलाता है, उसको हम लोग बेस कहते हैं. इसको हम कितनी बार मल्टीप्लाई कर रहे हैं? 8 टाइम्स मल्टीप्लाई कर रहे हैं, ठीक है? और मुझे क्या मिल रहा है? एक्स मिल रहा है. तो कह रहे हैं कि जो नंबर एक्स है, जब मैं इसका लॉग लेता हूँ, ठीक है, तो ये एक्स कैसे मिलता है? जब मैं इसकी बेस की पावर यहाँ पे बढ़ाता हूँ, ठीक है, बेस की पावर 1 करता हूँ. फॉर एग्जाम्पल, जैसे सपोज करो एक सिंपल सा क्वेश्चन ले रहे हैं, विच आई एम प्रीटी श्योर दैट ऑल ऑफ यू मस्ट बी नोइंग. इफ आई से दैट यू हैव लॉग ऑफ 27 टू द बेस 3, ठीक है? आपको बताना है कि बताओ इसकी वैल्यू कितनी है. आई एम श्योर कि बेसिक मैंने पहले बोल दिया, पहले 15 मिनट बिल्कुल बेसिक है, ठीक है? तो जो लोग थोड़ा जानते हैं वो थोड़ा पेशेंस रखेंगे, ठीक है? जो लोग बिल्कुल नहीं जानते हैं, पहले 15 मिनट उनके लिए ही है, ठीक है? तो ध्यान से देखो, एज पर द बेसिक डेफिनेशन, मैं कोई प्रॉपर्टी लॉग की यूज नहीं कर रहा हूँ यहाँ पे. मैं a रेज टू द पावर n इज इक्वल टू n log a नहीं यूज कर रहा हूँ. मैं यहाँ पे बेसिक डेफिनेशन ऑफ लॉग यूज करके x की वैल्यू निकालना चाहता हूँ, ठीक है? तो एज पर दी डेफिनेशन ये क्या कह रहे हैं कि जो भी हमारा बेस है, राइट, बेस हमारा कितना है? 3. तो ये जो नंबर है 27, ये 27 हमें कैसे ऑब्टेन होगा? जब मैं 3 की पावर एक्स करूंगा, ठीक है? जब मैं 3 की पावर एक्स करूंगा तो अब इस एक्स की वैल्यू कितनी आएगी, वही हमारा आंसर होगा. तो सोचने की बात है कि 27 इज व्हाट? 27 इज 3 का क्यूब, ठीक है?
27 is 3 ka cube. And on the right hand side, you have 3 ka x. Because base same hai, so quite obvious, iska index bhi aap same kar doge, yani aap kya bologe? 3 is equal to x is the answer for this particular question. Okay? Bilkul basic sawal. Aayye, ek do aise basic sawal aur bhi lenge. Jaise ye hai, right? Log of 8. Again, kya sochne ki zarurat hai? Let's say this is equal to k. So as per the basic definition, kya bol rahe hain? Ki jo value hai, right? Value kitni hai? 8. Iska mujhe log nikalna hai. Jo fixed base hai. Base kitna hai is case mein? 2. Right? 2 raised to the power mein kitna karunga taaki mujhe 8 mil jayega. Theek hai? To ye baat bhi again aapko bade aasani se samajh mein aa rahi hai. 8 is 2 cube. Again, by comparing, we can always say that k is equal to what? K is equal to 3. Right? Ek aur example le lo. अब ये क्या है तुम्हारे पास, मान लो ये वैल्यू है तुम्हारे पास y, ठीक है? तो अब ये क्या होना चाहिए कि जो भी नंबर है जो हम जिसका हम लॉग निकाल रहे हैं वो कितना है यहां पे, 625 इज इक्वल टू व्हाट, बेस की पावर y. तो ये जो इसकी वैल्यू होती है, ये कितनी बार इसको हमें मल्टीप्लाई करना पड़ेगा इस 5 को ताकि ये आ जाए. तो बहुत आसानी से ये बात हमें समझ में आनी चाहिए कि ये 5 रेज टू द पावर y है, और यहां अगर आप इसको देखते हैं तो ये चीज कितनी है, 5 रेज टू द पावर 4 है. ठीक है, तो इस तरीके से बच्चों y की वैल्यू हम क्या बोल सकते हैं, 4. नाउ दिस इज द बेसिक डेफिनेशन. यहां से एक और चीज जो आपके दिमाग में थोड़ा अच्छे से जानी चाहिए वो ये, जिन लोगों ने फंक्शंस पढ़ाई कर रखी है, राइट, जिनका फोकस जेई पे है, एनडीए पे है, या फिर गेट एग्जाम पे है, राइट, बल्कि कैट में भी ऐसे क्वेश्चंस आते हैं. ठीक है, तो उन बच्चों के लिए मैं आपको बताऊं कि आप कभी भी इस चीज को ध्यान रखना कि अब जैसे यहां पे जो वैल्यूज हमें दे रखी थी, राइट, यहां हमने k की वैल्यू निकाली, y की वैल्यू निकाली, पीछे हमने एक एग्जांपल लिया था, इन सारी चीजों में अगर आपने एक चीज पे नोटिस किया हो तो एक तुम्हारा एक्सपोनेंशियल फंक्शन है, राइट, इसको देखो, इसको मैंने कैसे, ये तुम्हारा क्या, ये लॉगरिथमिक फंक्शन है, लॉग फंक्शन है, ठीक है, फंक्शन है. वैसे ये तुम्हारा क्या है, ये एक्सपोनेंशियल फंक्शन है, 2 रेज़ टू द पावर k, दिस इज द एक्सपोनेंशियल फंक्शन. ये कितना तुम्हारा, ये लॉगरिथमिक फंक्शन है, ये लॉग फंक्शन है, ठीक है. तो यहां पे तुम इस बात को समझो कि जो तुम्हारा लॉगरिथमिक फंक्शन होता है, दैट इज द इनवर्स ऑफ एक्सपोनेंशियल फंक्शन. ठीक है, आप इसको ऐसे ध्यान रखेंगे, अगर तुम्हारे पास f(x) e रेज़ टू द पावर x है तो ये तुम्हें यहां पे समझ में आना चाहिए कि f इनवर्स x कुछ और नहीं होगा, log ऑफ x टू द बेस e होगा. ठीक है, द बेस विल बी e. नाउ दे आर एग्जैक्टली इनवर्स, ये दोनों एक दूसरे के इनवर्स होते हैं, ये बात आप यहां पे ध्यान रखेंगे. ठीक है, ओके, प्रोसीडिंग अहेड, जहां पे भी बेटा अगर आप कुछ परेशानी हो, यू कैन रेज योर हैंड. ठीक है, आई कैन एक्सेस टू योर हैंड रेज एंड अदर थिंग्स, चैट बॉक्स यूज करना, हैंड रेज यूज करना, ठीक है, व्हेनेवर यू नीड टू डिस्कस एनीथिंग. नाउ थोड़ी सी और थ्योरी, अगेन ये सब क्लास 9th में आप लोग फर्स्ट टाइम पढ़ते हो. सिंस द लॉग ऑफ अ नंबर इज अ वैल्यू, इट हैज टू पार्ट्स. ठीक है, दो पार्ट्स होते हैं, द इंटीग्रल पार्ट जिसको हम लोग बोलते हैं कैरेक्टरिस्टिक, एंड द डेसिमल पार्ट जिसको हम लोग बोलते हैं मैंटिसा. ठीक है, द इंटीग्रल पार्ट एंड द करेक्ट एंड द डेसिमल पार्ट, कैरेक्टरिस्टिक एंड मैंटिसा. ठीक है, लॉग ऑफ 27, लॉग ऑफ 27 जनरली जब कोई भी सिंपल लॉग यूज होता है ना, तो ध्यान रखना जो बेस होता है उसकी बेस की वैल्यू 10 होती है. ठीक है, अगर यहाँ पे लॉग ऑफ 27 इन्होंने लिख रखा है तो तुम्हें ये बाई डिफॉल्ट ध्यान रहना चाहिए, बेस 10. आप लोग फिजिक्स में, केमिस्ट्री में, जगह जगह पे जहाँ पे भी लॉग टेबल यूज करते हो वहां पे जनरली आप बेस 10 यूज करते हो, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, कॉमन लॉग बोलते हैं, वी कॉल देम कॉमन लॉग, बेस 10. ठीक है, तो यहाँ जब log 27 बोल रहे हैं, बेस डिफाइंड नहीं है, तो आप उसको क्या एज्यूम करोगे, दैट इट इज व्हाट, इट इज बेस 10. तो इसको हमने क्या लिखा, 3 log. अभी ये प्रॉपर्टी वगैरह करते हैं, देखते हैं, राइट. तो फिलहाल log 3 की जो वैल्यू होती है वो कितनी होती है, 0.4771. क्या ये याद करने की जरूरत है? नहीं, याद करने की जरूरत नहीं है. बट हाँ, जो भी आप में से जितने भी लोग जेई के लिए सोच रहे हैं या फिर गेट के लिए सोच रहे हैं, मेरा ये मानना है कि उनको log 1 से लेके log 10 तक की वैल्यू ध्यान रखनी चाहिए, उससे तुम्हारी कैलकुलेशन फास्ट हो जाती है. ठीक है, इसके लिए मैं तुम्हें अभी कुछ टेक्निक्स बताऊंगा जिससे कि तुम्हें मिनिमम एफर्ट में मैक्सिमम चीजें ध्यान रहेंगी. ठीक है, log 1 से log 10 तक की अगर तुम्हें वैल्यू ध्यान रहेंगी तो फिर तुम्हारे लिए स्पीड पॉइंट ऑफ व्यू से काफी अच्छा रहता है. हालांकि याद करने की जरूरत नहीं है क्योंकि ये सारे वैल्यूज दिए हुए होते हैं, क्वेश्चन के साथ ही दे रखे होते हैं. ठीक है, तो इस बात को आप ध्यान रखेंगे. प्लीज लेट विशाखा, इज शी इज लेट, थैंक यू. आई डोंट नो बेटा, अभी तो ऑल द पार्टिसिपेंट्स आर देयर, राइट, सो लेट सी. सो b इज इक्वल टू 10 के लिए मैं यहाँ देख रहा हूँ, राइट, log 3 की वैल्यू कितनी है, इतनी है. अब मेरे पास ये कितना आ गया, log 27 की वैल्यू कितनी आ गई,
हमारे पास आ गई 1.4313। समझने की बात ये कि यहाँ पे हमारा कैरेक्टरिस्टिक कितना बेटा, द कैरेक्टरिस्टिक इज 1 एंड व्हाट इज द मैंटिसा, द मैंटिसा इज 0.4313, दैट इज द मैंटिसा। नाउ देयर आर टू टाइप्स ऑफ लॉगरिथम जैसे मैंने तुम्हें बताया, ठीक है, हालांकि लॉग के बेस कुछ भी हो सकते हैं, मैं उसके बारे में अभी डिटेल डिस्कशन करूंगा, लेकिन अभी आप ये ध्यान रखेंगे कभी भी आप कैलकुलस में अगर लॉग यूज करते हैं तो वो हमेशा नेचुरल लॉग कहलाता है, राइट, नेचुरल लॉग कहलाता है और वहां पे उसका बेस कंपल्सरीली क्या होता है, ई होता है। कभी भी तुम किसी भी लॉगरिथमिक फंक्शन को अगर डिफरेंशिएट कर रहे हो, इंटीग्रेट कर रहे हो, उसकी लिमिट निकाल रहे हो, तो उसका बेस ई होना कंपल्सरी है। अगर उसका बेस ई नहीं है तो पहले तुम उसे बेस ई में कन्वर्ट करोगे और तभी तुम उसे डिफरेंशिएट या इंटीग्रेट कर पाओगे, ठीक है। दिस कॉल्ड नेचुरल लॉग, इसको कई बार हम लोग एल एन से भी रिप्रेजेंट करते हैं, राइट, एल एन एक्स, ये जो डिनोशन है दिस सिंपली मींस व्हाट, लॉग ऑफ एक्स टू द बेस ई, ठीक है, दैट इज द मीनिंग, ठीक है, दिस कॉल्ड नेचुरल लॉग। कॉमन लॉग जो आप लोग लॉग टेबल यूज करते हैं कैलकुलेशंस में, ये आपका कॉमन लॉग होता है। यहाँ पे बेस की वैल्यू कितनी होती है बेटा, द बेस की वैल्यू इज 10, ओके। नाउ व्हेन द बेस इज नॉट मेंशन इट कैन बी टेकन एज 10, ये वही बात है जो मैंने आपको अभी बताई, ठीक है, ओके। अब देखते हैं ये सब बेसिक फैक्ट्स हैं जो आपको डेफिनेटली पता होने चाहिए, इस पे ये सारी चीजें कैसे हमें क्वेश्चन को सॉल्व करने में हेल्प करती हैं इसकी बात मैं अभी करने वाला हूँ, ठीक है, ओके। कुछ और बेसिक प्रॉपर्टीज, राइट, जैसे मैंने पहले बता दिया था स्टार्टिंग में, थोड़ा हम लोग बेसिक्स को करेंगे, राइट, ये आपका प्रोडक्ट रूल है, क्वेश्चन रूल है, पार रूल है, इक्वालिटी रूल है, ठीक है। प्रोडक्ट रूल क्या है, लॉग ऑफ एम इंटू एन वेयर द बेस इज एनी बेस बी, ठीक है, जनरल बेस हमने लिया है, ना ही हमने इसको कॉमन लॉग बोला और ना ही हमने नेचुरल लॉग बोला, वी हैव टेकन एनी जनरल लॉग, ठीक है। लॉग एम एन इज व्हाट, लॉग ऑफ एम प्लस लॉग ऑफ एन, ठीक है, दैट इज द फर्स्ट प्रॉपर्टी। ये चीजें वो हैं बेटा जो कंपल्सरीली आपको आनी चाहिए, बिल्कुल ही मोस्ट बेसिक थिंग है, एंड आई एम प्रीटी श्योर आप में से 90% लोग या उससे ज्यादा लोग इसको जानते होंगे, बट फिर भी आई एज्यूम कि मुझे बिल्कुल बेस से पढ़ाना है इसलिए मैं आपको सारी बातें बता रहा हूँ। लॉग ऑफ एम अपॉन एन क्या है, लॉग ऑफ एम माइनस लॉग ऑफ एन, द बेस रिमेन सेम। लॉग ऑफ एम रेज टू द पावर पी इज व्हाट, पी टाइम्स लॉग ऑफ एम, सी द बेस रिमेन सेम, ठीक है, हर जगह पे बेस बी था, हर जगह पे बेस बी इज देयर। Now, whenever equality की बात होती है, log of m to the base b is equal to log of n to the base b. Now, when the base is equal, then we say कि यहाँ यहाँ जो भी log के अंदर value है, वो भी आपकी equal हो जाती है, और मैं क्या बोलता हूँ, m is equal to n बोलता हूँ, ठीक है। यहीं से कुछ और important results आते हैं, इसको भी मैं यहीं साथ के साथ आपके साथ discuss करता हूँ, right? जैसे ये important results हैं, क्या है आपके पास, log of one जो है, ये हमेशा zero होता है, चाहे base कुछ भी है, right? Log of one is always zero. इसके पीछे का reason भी बहुत simple है। देखो अभी मैंने तुम्हें बताया कि log of x to the base b is equal to a. So what is x? अभी बताया ना, x is equal to what? x is equal to b raised to the power a. ये बताया था, ठीक है? ये basic definition जो हमने वहां से पढ़ाया है, ये वहां से निकल के आता है, ठीक है? अब यहाँ पे बेटा देखो, अगर मैं इसकी बात कर रहा हूँ log of 1 to the base a is equal to 0, अगर मैंने इस बात को वेरीफाई करना है तो मैं बेसिक डेफिनेशन में रख के देखता हूँ, राइट, मैंने यहाँ पे रखा log of 1 to any base a. अब ये कह रहे हैं this is equal to 0. As per the basic definition में क्या बोलूँगा? 1 is equal to a raised to the power 0. A raised to the power 0. Don't you think for any value of a this will always be 1? And that is why log of 1 to any base is always 0. ठीक है? So that again comes from the basic fact. इसी तरीके से बाकी results भी यहीं से हैं जो आप ध्यान रखेंगे. Log of a to the same base a is always 1. log of a raised to the power r, ये क्या बन जाएगा तुम्हारे पास, r log of a to the base a, and this is nothing but 1. इसीलिए क्या वैल्यू रह जाएगी, ओवरऑल r रह जाती है, ठीक है। log of 1 by b to the base a, now this is log of 1 by b. इस 1 by b को तुम कैसे लिख सकते हो बच्चों, इसको आप लिख सकते हो log of b raised to the power minus 1 to the base a, और ये जो minus 1 है ये ओवरऑल कोई भी जो आपका रेज टू दी पार में होता है वो क्या हो जाता है, मल्टीप्लीकेशन में हो जाता है, तो ये चीज बनती क्या है, माइनस ऑफ लॉग ऑफ बी। सिमिलरली व्हेन यू हैव हेयर इन द डिनोमिनेटर, राइट, दिस इज व्हाट, लॉग ऑफ 1 बाय ए, तो अब इसको तुम क्या लिखोगे, राइट, व्हेन आई डिस्कस दिस, राइट, दिस इज लॉग ऑफ बी, और ये ए 1 बाय ए को मैं क्या लिखूंगा, ए रेज टू दी पार माइनस 1। जो भी बेस की पार होती है ना, जैसे जो ये लॉग की पार होती है ये आर, ये कहाँ चली गई, मल्टीप्लीकेशन में, अगर बेस की पार है तो वो कहाँ जाती है, डिविजन में, यानी 1 अपॉन माइनस 1 लॉग ऑफ b टू द बेस a। 1 अपॉन माइनस 1 का न्यूमेरिकली मतलब कितना है बेटा, इट इज सिंपली माइनस लॉग ऑफ, ठीक है, तो इट इज माइनस लॉग ऑफ b टू द बेस a। सिमिलरली व्हेन आई हैव लॉग ऑफ b टू द बेस a एंड लॉग ऑफ c टू द बेस b,
और हमें ये चीज देखनी, ये काफी इंपॉर्टेंट है स्पेशली जो लोग कैलकुलस वगैरह उनके एग्जाम में आने वाला है या फंक्शंस आने वाले हैं, राइट, ये उसके लिए ये वाली चीज काफी, ये वाली जो प्रॉपर्टी है ये काफी इंपॉर्टेंट है, राइट. मैं इसको थोड़ा सा इलस्ट्रेट कर देता हूँ, राइट. लेट मी इरेज एंड क्रिएट सम स्पेस हियर एंड लेट मी डू दैट. आइए, तो मैं ये बात कर रहा था कि आपके पास है log of p to the base a and log of c to the base b. ठीक है, तुम यहाँ पे इस प्रॉपर्टी को समझो कि कभी भी अगर तुम्हारे पास log of b to the base a होता है, आप इसको किसी भी बेस में कन्वर्ट कर सकते हैं, log of b to the base x over log of a to the base x. ठीक है, आप यू कैन ऑलवेज कन्वर्ट इट इनटू एनी अदर बेस. मैंने इसको क्या किया, बेस x में कन्वर्ट कर दिया. ठीक है, अगर ये वाली बात हमारी सही है और अगर बेस सेम है तो वाइस वर्सा भी तो सही होगा. ठीक है, यानी अगर मैं इस चीज को देखूं, मैं LHS के जो हमारे पास दे रखा है, मैं इसको क्या लिख सकता हूं, आई कैन राइट इट एज log of b to the base x over log of a to the base x and this is what, this is log of c to the base x over log of b to the base x. log of b to the base x, log of b to the base x is gone. What are you left with? Log of c to the base a, right? You're left with log of c to the base a. ठीक है, ध्यान से देखो, right? Log c upon log a रह गया. तो इसको मैं क्या लिख सकता हूँ? Log c to the base a. That is why the answer is coming out to be what? The answer is coming out to be log of c to the base a. ठीक है? तो ये चीज़ हमने ध्यान रखनी है. Okay. Now, इसके बाद जो last property मुझे दिख रही है, ये वही चीज़ है. Log of a raised to the power n and b and base raised power m. ठीक है, यहाँ पे base भी a दे रखा है. मैं इस प्रॉपर्टी को थोड़ा और बेहतर तरीके से इलस्ट्रेट करता हूँ. लेट मी रेज इट हियर. राइट, मैंने पहले ही बता दिया स्क्रीन पे आपको जितनी चीजें टाइप दिख रही हैं, डोंट वरी, आई विल शेयर द पीडीएफ विद ऑल ऑफ यू. ठीक है, ये पीडीएफ मैं आपके साथ शेयर करूंगा, डोंट वरी. राइट आफ्टर द क्लास यू विल गेट इट ऑन योर व्हाट्सएप. ठीक है, सो व्हेन यू हैव लॉग ऑफ ए रेज टू द पावर एन बी रेज टू द पावर एम, राइट, दिस इज एन, माय हैंडराइटिंग बिटवीन एम एंड एन इज वेरी, यू नो, डॉक्टर टाइप, इसको पकड़ना बड़ा मुश्किल हो जाता है. log a raised to the power n and b raised to the power m, b is the base and a is the value जिसके निकाल लो. तो ये क्या हो जाता है, ये n times, और ये जो base है ये यहाँ पे divide हो जाता है. so it is n by m log of a to the base b. ठीक है, यहाँ क्योंकि हमारे पास base भी a है, right, base भी a है इस particular example में, और ये भी a है, तो ये log of a मेरे पास achieve होगा, log of a to the base a which is 1. मेरे पास सिर्फ बच क्या गया, मेरे पास सिर्फ क्या रह गया, n by m, only this thing is left by because log of a to the base a is 1. तो ये सारी प्रॉपर्टीज कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट है और इसको आप ध्यान रखेंगे. ठीक है, इसके अलावा एक और प्रॉपर्टी, जितनी हमने अभी तक बात की इसके अलावा एक और प्रॉपर्टी मैं चाहूंगा कि आप इसको जरूर से ध्यान रखें. राइट, कभी भी अगर तुम्हारे पास इस तरह की चीज आती है, इस तरह की, a रेज टू द पावर log of x टू द बेस a, राइट, मतलब तुम जिसकी पार में रख रहे हो, ये इंडेक्स है, राइट, log x here, that comes in the index, that comes in the power of a. और अगर ये log के बेस से कोइंसाइड कर रहा है, exactly same है, तो इसकी वैल्यू हमेशा x होती है. ध्यान रखना, बहुत बेसिक और बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है. ठीक है, इसके प्रूफ वगैरह में मैं नहीं जा रहा हूँ, आप अगर कहोगे तो किसी दिन इसके प्रूफ वगैरह भी डिस्कस कर लें, कोई बड़ी बात नहीं, तुम खुद से भी कर सकते हो. मैं तुम्हें बताऊं कैसे करोगे, इज इक्वल टू y लेना, दोनों तरफ log लेना, ये प्रूफ हो जाएगा. ठीक है, आप इसको इज इक्वल टू y लेना, दोनों तरफ log लेना, यू विल बी एबल टू प्रूव दैट यस दिस एक्सप्रेशन इज नथिंग बट इक्वल टू x. ठीक है, इसलिए इनकेस अगर आपको प्रूव करना है तो बहुत कुछ नहीं, दो स्टेप का प्रूफ है, आप ट्राई करना. ओके, अब आइए कुछ एग्जाम्पल्स मैंने स्क्रीन पे लिखे हुए हैं, इसको भी डिस्कस करेंगे सो दैट द फाउंडेशन इज गुड इनफ. 3 raised to the power 4 is 81, so log of 81 to the base 3 is what? Definitely it is 4, right? क्यों भाई? क्योंकि हमें पता है कि ये जो वैल्यू है 81, ये हमें कब अचीव होनी चाहिए, जब हम बेस की पावर 4 रख देंगे जो राइट साइड पे है. ठीक है, तो 3 की पावर 4 क्या 81 होता है क्या? बिल्कुल होता है, राइट. अब मैं यहाँ पे अगर बात करूँ log of 10 की, तो log of 10 देखो ना, log of 10 to the base 3 दे रखा है. ठीक है, log of 10 क्या होता है? 2 into 5 होता है, 2 into 5 होता है. तो log of m into n, what is that? Log of m plus log of n. Let us not forget the base is 3 in both the cases, right? तो मैं इस एक्सप्रेशन को कैसे लिख सकता हूँ, log 10 को कैसे लिख सकता हूँ? I can write it as log of 2 plus log of 5 to the base 3. ठीक है, सिंपल सिंपल एग्जांपल्स हैं. जैसे जैसे आगे बढ़ते जाएंगे डेफिनेटली
I hope till this point everything is okay. All these are basic things, right? Extremely basic things. Now again, one more thing before we turn on the questions, right? Iske baad main seedhe questions pe aa jaunga. I think iske baad mere paas questions ki slide shuru ho jayegi. Nahi, ye ek slide aur hai, uske baad questions honge, right? Theek hai. Dekh lo. Kuch aur basic baatein reh gayi, isko bhi dhyan se dekhenge. Characteristic of a number greater than unity, right? Characteristic मैंने क्या बताया था कि जब हम लोग log लेते हैं उसकी जो integral part होती है उसको हम लोग क्या बोलते हैं characteristic और जो उसका decimal part होता है क्या बोलते हैं mantissa, ठीक है? The characteristic of a number greater than unity, यानी कोई भी number जो one से बड़ा है, unity का मतलब होता है one, ठीक है? For a common base is positive, ठीक है? ये हमेशा positive होता है, ध्यान रखना. And a number less than one, right? अगर आपका number जो है one से less है, ठीक है? तो and the number is less than one in the integral part, right? मैं फिर से बताता हूँ, ये कह रहे हैं कि अगर आपका कोई भी जो characteristic है, right, characteristic of a number greater than unity, अगर आपका number one से बड़ा है, for a common base, ठीक है, common base is positive, ये हमेशा positive होता है, and is one less than the number of digits in the integral part, कितने से कम हो, जितने भी उसमें digits होते हैं, उससे एक कम होता है, right? For example, characteristic of log 1000, characteristic of log 1000 is equal to 3, ठीक है? This is one less than the number of digits. इसमें number of digits कितने हैं बेटा? 1000 में कितने digits हैं? I think you can easily see 3 zeros and a 1. You have 4 digits, ठीक है? तो यहाँ से एक बहुत important conclusion तुम draw कर रहे हो. इस पे questions मिलते हैं, right? मैं अभी तुम्हें दिखाऊंगा previous year के questions में, right? मैंने 4 category of questions मैंने इसमें डाले हैं. एक मैंने CAT aspirants के लिए डाले हैं. एक मैंने जे एस्पिरेंट्स के लिए डाले हैं, एक मैंने एनडीए एस्पिरेंट्स के लिए डाले हैं और एक मैंने गेट एस्पिरेंट्स के लिए डाले हैं, ठीक है? चारों कैटेगरी के क्वेश्चंस मैंने इसमें इंक्लूड किए हैं, ऑल प्रीवियस ईयर एक्चुअल क्वेश्चंस, ठीक है? वन बाय वन अभी हम उसके तरफ मूव करेंगे, ठीक है? तो तुम्हें ये वाला जो कॉन्सेप्ट है ये तुम्हें दोनों जगह पे दिखेगा. ये तुम्हें ऐसे क्वेश्चन जो है ये कैट में भी आ चुके हैं और गेट में भी आ चुके हैं. इस टाइप के क्वेश्चन दो जगह पे आ चुके हैं, बट ऐसा नहीं है कि दूसरे एग्जाम्स पे नहीं आ सकते, ठीक है? तो इस बात को आओ पहले समझते हैं, राइट? इस बात को हमने हालांकि देख ही लिया इजीली कि 1000 है, 1000 का अगर मैं लॉग लूंगा तो मुझे क्या मिलेगा? 1000 का अगर मैं लॉग लेता हूं तो मुझे 3 मिल जाता है, ठीक है? अब 3 क्या है? 3 इसका कैरेक्टरिस्टिक है और 3 कैरेक्टरिस्टिक है तो इन्होंने क्या बोला कि जो भी कैरेक्टरिस्टिक होगा दैट इज वन लेस देन द नंबर ऑफ डिजिट्स इन द नंबर, ठीक है? इस बात को ध्यान रखना, इसकी एप्लीकेशन तुम्हें क्वेश्चन में मिलने वाली है. सेकेंड पॉइंट क्या बोल रहे हैं? फॉर अ नंबर बिटवीन 0 and 1 द कैरेक्टरिस्टिक इज नेगेटिव. अगर कभी भी तुमने लॉग लिया किसी भी नंबर का जो कि 0 और 1 के बीच में है, ठीक है? जस्ट लेट से तुमने बात करा कि व्हाट इज लॉग ऑफ 0.1, ठीक है? तो इसका कैरेक्टरिस्टिक क्या होगा? नेगेटिव होगा, ठीक है? तुम अगर देखोगे तो ये तुम्हें -1 मिलेगा, ठीक है? मैं इसकी बात करूंगा, आप में से कुछ लोग समझ रहे होंगे, कुछ लोग अभी समझेंगे, ठीक है? कैरेक्टरिस्टिक इज नेगेटिव. फिलहाल समझने वाली बात क्या है कि अगर तुम कभी भी 0 से 1 के बीच में किसी भी नंबर का लॉग लेते हो, राइट, तो इस केस में कैरेक्टरिस्टिक क्या होता है? तुम्हारा नेगेटिव होता है. एंड इट्स मैग्नीट्यूड इज one more than the number of zeros after the decimal point. For example, characteristic of 0.001. ये कितना है तुम्हारा? -3 है, ठीक है? ये कितना है तुम्हारा? -3 है. ये कितना था तुम्हारा? -1 था, ठीक है? तो क्या बोल रहे हैं? इसका मैग्नीट्यूड जो है वन मोर होता है, ठीक है? राइट, द मैग्नीट्यूड इज वन मोर देन द नंबर ऑफ जीरोज. अब यहाँ पे देखो तुम्हारे पास नंबर ऑफ जीरोज कितने हैं? 2 जीरोज है, बिकॉज ये तो इनसिग्निफिकेंट हो गया ना, इस तरफ जो है ये दैट इज इनसिग्निफिकेंट, ठीक है? तो यहाँ पे ये वाली जो चीज है मेरे पास 0.001, राइट, तो वो जो हमारे पास नंबर है, राइट, वन मोर देन द नंबर ऑफ जीरो, जितने भी हमारे पास हैं उससे एक ज्यादा. अगर 2 जीरो है तो हमारे पास कितना आ गया? -3 आ गया. पॉइंट नंबर 3 और पॉइंट नंबर 4, दैट इज जस्ट अ प्रिकॉशन, राइट? अक्सर कुछ अच्छे बच्चे भी ये सिली मिस्टेक कर देते हैं. लॉग ऑफ एक्स माइनस 1 इज इक्वल टू लॉग ऑफ एक्स माइनस लॉग ऑफ 5. नाउ दिस इज नॉट पॉसिबल, ठीक है? ध्यान रखना, राइट, इट्स जस्ट अ प्रिकॉशनरी थिंग, क्योंकि ऐसे बहुत सारे स्टूडेंट्स को ये सिली मिस्टेक करते हुए देखी, इसलिए मैंने इसको यहाँ पे स्पेशली मेंशन करा है दैट log of x minus log of y should never be taken as equal to log of x minus log of y. I hope you remember, ये वाली चीज कुछ और नहीं होगी, ये क्या होगी? log of x upon y होगी, ठीक है? log of x minus log of y is equal to what? log of x upon log of y. और यहाँ similarly this is also not equal, this is equal to what? log of x into y, ठीक है? अगर ये मल्टीप्लीकेशन में तो ये ऐड हो जाता है, ठीक है? इस पे हमने भी एग्जांपल्स भी कर रखे हैं. द क्वेश्चंस ऑन लॉगरिथम्स आर जनरली वेरी डायरेक्ट, ठीक है? बट कैन बी इंक्रीज्ड इन डिफिकल्टी लेवल बाय इंट्रोड्यूसिंग द कॉन्सेप्ट ऑफ नंबर ऑफ डिजिट्स, ठीक है? अब ये देखो,
लॉग को पढ़ने की ना जो नीड आई वो सिर्फ इसलिए आई क्योंकि कैलकुलेशन जब बहुत लंबे होने लगे तो हमने लॉग फंक्शन को स्टार्ट करा था, ठीक है। तो जब जैसे जैसे वैल्यूज बढ़ती हैं वैसे वैसे जो है इसको ध्यान रखना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। मैं कह रहा था कि जो जिन लोगों का टारगेट जेई है और जिन लोगों का टारगेट गेट और पीएसयू के एग्जाम्स हैं, राइट, गेट पीएसयू के एग्जाम्स हैं, उनको ये वाली टेबल ना ध्यान रखनी चाहिए, ठीक है। और बाकी लोग हालांकि तुम ध्यान नहीं भी रखोगे तो फिर मैं तुम्हें बता रखा है कि तुम्हारे क्वेश्चन के साइड में वैल्यू लिखी होती है, राइट। लेकिन हाँ, अगर आप ध्यान रखते हैं तो कहीं ना कहीं आपका टाइम सेव होता है, ठीक है। देखो तुम्हें कौन सी चीज याद रखने की जरूरत है, ध्यान रखने की जरूरत है, लॉग टू ध्यान रखने की जरूरत है, लॉग थ्री ध्यान रखने की जरूरत है, लॉग फाइव ध्यान रखने की जरूरत है, लॉग सेवन रखने की जरूरत, दैट्स ऑल। तुमने अगर सिर्फ ये चार वैल्यू ध्यान रख ली तो बाकी चीजें तुम्हें ऑटोमेटिकली याद रहेंगी। लॉग वन परमानेंटली जीरो होता है, इसमें कोई टेंशन नहीं है, राइट। लॉग टू मैंने कहा ध्यान रख लो, लॉग टू बेस क्या है, 10, कितना है भाई, इट इज 0.301। अब इसके बेसिस पे क्या मैं लॉग फोर की वैल्यू बता सकता हूँ, क्या मैं लॉग एट की वैल्यू बता सकता हूँ, डेफिनेटली यस। क्यों? बिकॉज दिस इज नथिंग बट ट्वाइस ऑफ लॉग ऑफ टू एंड दिस इज नथिंग बट थ्राइस ऑफ लॉग ऑफ टू। तो मैं सिर्फ लॉग टू अगर ध्यान रखता हूँ तो मुझे बाकी दो चीजों में काफी हेल्प मिल जाती है। लॉग टू इज 0.301, इसका डबल करूंगा कितना हो जाएगा, 0.602। इसका थ्री टाइम्स करूंगा कितना हो जाएगा बेटा, 0.903। Does that matches the given values? Definitely yes, right? That matches the given values? Yes, definitely yes. Similarly, log 3 से मैं क्या निकाल लूंगा? Log 9 निकाल लूंगा. Log 6 कैसे निकालूंगा? Log 6 मैं log 2 into log 3 से कर दूंगा, right? बल्कि log 6 में क्या लिखूंगा? Log 2 into 3, which is log 2 plus log 3. ध्यान से देखो ना, log 2 कितना है? It is 0.301. और log 3 कितना है बेटा? It is 0.4771. अगर आप इसको ऐड करते हो तो कितना हो गया, ये 8 हो गया, ये 7 हो गया और ये 7 हो गया, राइट। तो आपको जो log 6 की वैल्यू है, ये log 6 की वैल्यू इज log 2 प्लस log 3, राइट। log 6, log 2 इज, अच्छा log 3 की वैल्यू मैंने सही लिखी ना, log 3 की वैल्यू सही लिखी है, तो 0.778 सही तो है, राइट। इट इज कमिंग आउट टू बी व्हाट, इट इज कमिंग आउट टू 0.778। तो इस तरीके से तुम कोई भी लॉग 7 क्यों याद करना पड़ेगा, बिकॉज ये कहीं से क्रिएट नहीं हो रहा, इसलिए याद करना पड़ेगा। तो ये चार वैल्यूज अगर आप ध्यान रखें, लॉग 2, लॉग 3, लॉग 5, लॉग 7, लॉग 10 तक की वैल्यूज तुम आसानी से कैलकुलेट कर पाते हो, ठीक है। एटलीस्ट 2 और 3 को ध्यान रखो, 2, 3 और 5 को ध्यान रखो, ठीक है। ये तीन तो काफी इंपॉर्टेंट है, फ्रीक्वेंटली कैलकुलेशन में मिल जाते हैं, ठीक है। ऑलराइट, मूविंग अहेड, एक क्वेश्चन है बहुत सिंपल सा। अगर तुम्हारे पास x is equal to 3 raised to the power 100 है और तुमसे ये पूछा गया कि बताओ इसमें number of digits कितने होंगे। अब देखो question क्या है, पहले question थोड़ा सा explain करता हूँ। अगर मैंने कहा तुमसे कि 3 raised to the power 3, जब आप इसको expand करोगे तो इसमें number of digits कितने होंगे, ठीक है। अच्छा sir, explain how log 2 plus log 3। अच्छा देखो भाई, one of you has asked why log of 6 is equal to log of 2 plus log of 3. Beta, 6 can be written as 2 into 3, yes or no? If yes, then log of m into n is what? Log of m plus log of n. Simple, jo abhi aapne apply kiya rule of multiplication, usko aapne yahan pe apply kiya. Is it okay, Parth? I hope that is okay. You can raise your hand. If it is not clear, you can type it again. So that was the simple reason. Now, ab main aapse ye baat kar raha hu ki अब इस पार्टिकुलर क्वेश्चन में जब मैं ये देख रहा हूँ कि 3 रेज टू दी पावर 3, इसमें मेरे पास कितने डिजिट्स हैं बेटा, इसमें मेरे पास ये 27, मेरे पास दो डिजिट, आई हैव टू डिजिट्स, राइट। अभी मैं अगर बोलता हूँ कि 3 रेज टू दी पावर 4, ठीक है, इट इज 81, कितने डिजिट्स हैं, दो डिजिट हैं। 3 रेज टू दी पावर 2, इट इज 9, कितने डिजिट हैं, 9। 3 रेज टू दी पावर 4, परहैप्स इट इज 243, ठीक है, इसमें कितने डिजिट हैं, 3 डिजिट हैं। बट अब जब क्वेश्चन आ गया 3 रेज टू दी पावर 100, इसमें कितने डिजिट हैं, अब इसमें तो तकलीफ हो जाएगी ना, इसमें हमें प्रॉब्लम हो जाएगी। लेकिन यहीं पे इस तरह के क्वेश्चंस में तुम्हें लॉग से कितनी हेल्प मिलती है, देखो जैसे तुम्हें बोलना है कि इसमें क्या होगा, तुम क्या करो, तुम इसका लॉग निकाल लो, लॉग ऑफ 3 रेज टू दी पावर 100। तुम जैसे ही इसका लॉग निकालोगे, जो भी तुम्हारा कैरेक्टरिस्टिक आएगा उससे एक ज्यादा नंबर ऑफ डिजिट होंगे। आई रिपीट दैट,
आप क्या करोगे, जो भी इसका, तभी मैंने क्या बोला कि log 2, log 3, log 5, log 7, अगर ये याद रहते हैं तो बहुत अच्छा है तुम्हारे लिए, ठीक है। तो ये चीज अगर तुमने देखी तो ये कितना हो गया, ये हो गया 100 log of 3. Let us not forget the base is definitely 10. Whenever I am not mentioning or it is not mentioned, you should take the base as base 10, ठीक है। तो log 3 की वैल्यू कितनी थी बेटा, ये तो 100 हो गया और log 3 की वैल्यू कितनी थी, इट वॉज 0.4771. ये जो तुम्हारे पास वैल्यू आई, दिस इज 47.71. व्हाट इज द कैरेक्टरिस्टिक हेयर, 47. व्हाट इज द मैंटिसा हेयर, इट इज 0.71. आई टोल्ड यू कि जो भी कैरेक्टरिस्टिक होगा उससे एक ज्यादा इसमें डिजिट्स होंगे, यानी जब मैं इसको एक्सपेंड करूंगा मेरे पास कितने डिजिट्स आएंगे, 48. क्या मैं ऐसे देख पाता, कभी नहीं. क्या मैं लॉग से देख पाऊंगा, डेफिनेटली यस. अब यहीं पे अगर मैं तुमसे अगर एक क्वेश्चन पूछ दूं कि बताओ 5 raised to the power 200, हाउ मेनी डिजिट्स विल बी देयर इन द एक्सपेंशन ऑफ दिस. I want to see the answers in the chat box fast. How many digits are there in the value of 5 raised to the power 200? Those who want to know what is the value of log 5, please remember it. It is 0.698. Okay? Log 140. Shabash, मैंने बोला था chat box में देने के लिए. Patience नहीं है. फटाफट से answer देने की जल्दी थी. 140. किसी ने chat box use नहीं किया except one. It is only Anant who has used the Anant and Shreyansh. Okay, Sambhav. Right. That is okay. देखो बेटा तुम्हें आइडिया लग गया ना, मैं हम क्या पढ़ रहे हैं और उसकी इंपॉर्टेंस क्या है, ठीक है. अभी ऐसे और बहुत सारी नई नई चीजें भी हैं जो अभी हम पढ़ने वाले हैं, राइट. दिस इज जस्ट दी स्टार्ट, ठीक है. इट्स गुड इनफ. ध्रुव, आयुष, वेल डन संभव, अनंत, श्रेयांश, ऑल ऑफ यू गुड इनफ. समृद्धि, शाबाश, ठीक है. सो देखो ध्यान से देखो, आई एम श्योर आप लोगों को ये समझ में आ गया क्या करना है. स्ट्रेट अवे लॉग लेना है, राइट. मैं क्या बोलूंगा इसका, log of 5 raised to 200, which is nothing but 200 log 5, right? और log 5 की वैल्यू मुझे मालूम है, तो स्ट्रेट अवे क्यों ना मैं इसको 200 से मल्टीप्लाई कर दूं, right? तो सीधा 2 से मल्टीप्लाई कर देता हूं, कितना हो गया? ये मेरे पास आ गया 16, 18 और एक 19, और ये 12 और एक 13, ठीक है? दो डेसिमल प्लेसेस हैं, ठीक है? दो डेसिमल प्लेसेस हैं, तो ये मेरे पास कितना आ गया दो डेसिमल प्लेस के साथ, और यहाँ पे 3 था तो 3 के साथ 2 जीरो, तो ये आ रहा है मेरे पास 139.6, ठीक है. अब 139.6 मैंने क्या बोला, जो भी तुम्हारे पास यहाँ पे कैरेक्टरिस्टिक आ रहा है उससे एक आगे इतने ही डिजिट्स होंगे, ठीक है. तो कितने डिजिट्स होंगे, यू हैव 140 डिजिट्स, ठीक है. दैट इज हाउ यू शुड हैव गॉन अबाउट दिस क्वेश्चन. लेट मी मूव अहेड नाउ. दिस इज द फर्स्ट कैटेगरी दैट आई हैव टेकन, बट बिलीव मी चिल्ड्रन, मैंने सारे टाइप के क्वेश्चन पढ़ाए हैं पिछले मोर देन 12 ईयर्स में, राइट. मैं कैट के लिए काफी वर्षों तक ट्रेन करा है मैंने बच्चों को, आपके कॉलेजेस में मैं प्लेसमेंट ट्रेनिंग पिछले 5-6 साल से एसजीआई आगरा वगैरह में दे रहा हूँ, कानपुर में दे रहा हूँ, चंडीगढ़ के कॉलेजेस में दे रहा हूँ, राइट. बरेली में मैं रहता ही हूँ तो यहाँ पे भी सारे कॉलेजेस की ट्रेनिंग मैं ही देता हूँ, प्लेसमेंट ट्रेनिंग. तो जो क्वेश्चन मैं आपके सामने लेके आ रहा हूँ, हालांकि मैंने मेंशन कर रखा है कि वो किस एग्जाम से है, राइट, फॉर दी ट्रांसपेरेंसी एंड क्लैरिटी. दिस वॉज आज इन IAFT, ठीक है, विच इज वन ऑफ दी वेरी इंपॉर्टेंट MBA एग्जाम्स, ठीक है. तो आप इस बात को समझें कि इसका ये मतलब, हाँ मैंने आंसर्स वैसे भी हाईलाइट कर रखे हैं बेटा, राइट. आई हैव हाईलाइटेड द आंसर्स एवरीवेयर, ठीक है, हर क्वेश्चन जहां कहीं भी पॉसिबल था. सो टू मेक, बिकॉज मुझे फिर आंसर्स याद नहीं रहते, इसलिए मैंने आंसर्स सब जगह पे हाईलाइट कर दिए, ठीक है, सो दैट वी कैन ऑलवेज क्रॉस चेक. तो मैं जितने भी कैटेगरी आपको अभी क्विकली आपको मैं अपने ये स्क्रीन दिखाता हूँ, राइट. इसमें ये कैट और एमबीए के जितने भी IAFT के क्वेश्चन हैं, जेड के क्वेश्चन हैं, राइट, ये सारे क्वेश्चंस हैं. उसके बाद जैसे जैसे तुम आगे बढ़ोगे, गेट PSU के क्वेश्चन, ये गेट के और PSU के डिफरेंट एग्जाम्स के क्वेश्चंस हैं, ठीक है. उसके बाद फिर NDA के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं, देन वी फाइनली मूव ऑन टू IIT JEE क्वेश्चंस. अब सिर्फ ये देखो एक्चुअल क्वेश्चंस हैं, IIT JEE में कुल मिलाकर के लॉग के ऊपर बहुत सारे क्वेश्चंस आए हैं, बट जो डायरेक्ट लॉग के ऊपर क्वेश्चंस आए हैं वो सिर्फ 6 हैं. 1980 से लेकर के और 2019 तक का मैंने सारा का सारा IIT का पेपर छान मारा है, ठीक है. 1980 से लेकर के टिल 2019 देयर आर एग्जैक्टली 6 क्वेश्चंस दैट हैव बीन आस्क्ड इन IIT जो डायरेक्ट लॉग पे. इनडायरेक्ट तो बहुत सारे क्वेश्चंस हैं, यहां उन्होंने जो है अलग अलग सिस्टम्स, जैसे उसमें APGP भी अगर मिक्स कर दें तो बहुत सारे क्वेश्चंस बन जाते हैं लॉग के ऊपर जो पूछे गए हैं, राइट. और कई ऐसे टॉपिक्स हैं जिसमें कि लॉग मिक्स होता है, बट ये 6 क्वेश्चन वो हैं जो स्ट्रेट लॉग से हैं, इसका लेना देना किसी और टॉपिक से नहीं है, ये स्ट्रेट अवे लॉग से हैं. तो यही 6 क्वेश्चन अभी तक पूछे गए हैं, ठीक है. ये इनफैक्ट एडवांस का क्वेश्चन है, 6th क्वेश्चन इज फ्रॉम एडवांस, इसमें ऑप्शंस भी नहीं थे, देयर आर नो ऑप्शंस. तो एग्जैक्टली देखते हैं हम कितना डिस्कस कर पाते हैं, ठीक है.
हो सकता है हम सारे क्वेश्चन ना डिस्कस कर पाए, तो डोंट वरी, मैंने आंसर सब जगह डाल दिए, सो दैट यू कैन, मैं आपको शीट जब प्रोवाइड करूंगा तो आप ज्यादातर चीजें आप खुद से भी देख सकोगे, ठीक है। तो जितना हो सकेगा हर कैटेगरी को एटलीस्ट टच तो जरूर करना चाहेंगे, राइट। क्वेश्चंस बहुत सारे हैं तो हो सकता है हम सारे क्वेश्चन ना कर पाए बेटा, बट डोंट वरी, विल एटलीस्ट कवर द मोस्ट ऑफ द कॉन्सेप्ट्स एंड मोस्ट ऑफ द गुड क्वेश्चंस, ओके। सो दिस वॉज द फर्स्ट क्वेश्चन दैट वॉज आस्क्ड इन IIFT, वन ऑफ द वेरी इंपॉर्टेंट MBA एग्जाम्स, राइट, इन इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ फॉरेन ट्रेड। बहुत ईजी क्वेश्चन है और देखते हैं। A raised to the power x, B raised power y. जैसे होता ना आप लोग बोलते हो ना स्क्वायरिंग बोथ साइड्स, टेकिंग साइन बोथ द साइड्स, वैसे लॉग भी फंक्शन होता है, यू कैन टेक लॉग बोथ द साइड्स। सो व्हाट इज दिस, दिस इज लॉग ऑफ ए रेज टू द पावर एक्स इज इक्वल टू लॉग ऑफ बी रेज पावर वाई। आई नो सम ऑफ यू ऑलरेडी नो दिस एंड यू हैव गिवन मी द आंसर, आई नो दैट, ठीक है। लॉग ऑफ ए इज इक्वल टू वाई टाइम्स लॉग ऑफ बी। मुझे क्या चाहिए, इन्होंने बोला कौन सा सही है, ठीक है, तो हर जगह पे लॉग ए और लॉग बी दिख रहा है, तो मैं देखता हूँ लॉग ए अपॉन लॉग बी मुझे क्या मिल रहा है। log a over log b, simple cross multiplication करता हूँ, मुझे y by x दिखता है, and pretty sure that is the answer. ठीक है, I hope that was easy for all of you. It's a previous year IIFT question. Look at the level, it's very easy, no? Log एक ऐसा topic है बेटा कि अगर तुमने उसको सही तरीके से practice कर लिया, तो CAT छोड़ो, gate देखो, PSU ले लो, तुम किसी भी exam को उठा के ले लो, तुम्हें ऐसा लगेगा कि log के questions difficult बनते ही नहीं है। All it needs is good understanding of the basics and some calculation practice, that's all. Anshuman, do you need to ask something? Your hand is up. Kuch puchna hai beta? Fine. I'll move on to the next question. The value, now this was asked in ZAT, right? ZAT is another important exam for MBA entrance. Kafi important exam hai, right? Isme bhai answers maine pehle likh rakhe hain yaar. तो तुम मुझे आंसर मत बताओ, ठीक है। आंसर मैंने पहले लिख दिए थे बिकॉज मुझे पता था कि भाई आंसर्स मैं इतना याद नहीं कर पाऊंगा, तो मैंने यहीं पे हाईलाइट कर दिया था, ठीक है। और देखते हैं कैसे इस बात को करना है। द वैल्यू ऑफ द एक्सप्रेशन सिग्मा, दिस व्हाट सिग्मा इज, व्हाट, समेशन, राइट, लॉग ऑफ 100 फैक्टोरियल व्हेन द बेस इज आई, वेयर आई इज फ्रॉम 2 टिल 100। सबसे पहले तो ये सब चीजें, हालांकि आप सब लोग मैथमेटिक्स बैकग्राउंड से हो, तो आई एम प्रीटी श्योर कि तुम इन चीजों को समझते होगे, बट फिर भी टेकिंग द अकाउंटेबिलिटी ऑफ दिस, मैं इस बात को थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूं। क्या कह रहे हैं, लॉग ऑफ 100 फैक्टोरियल द बेस इज आई एंड आई इज वेरिंग फ्रॉम 1 टिल 100 एज पर द क्वेश्चन, देयर सो दैट व्हाई आई इज व्हाट फ्रॉम 2 सॉरी 2 टू 100 आई इज फ्रॉम 2 टिल 100, ठीक है। तो ये बात हमें समझ में आनी चाहिए कि जो पहला टर्म है वो क्या है, 100 फैक्टोरियल द बेस इज 2, दूसरा टर्म क्या होने वाला है, 1 ओवर 100 फैक्टोरियल द बेस इज 3 एंड सो ऑन कंटिन्यूड, कहां तक जाएगा, 100 तक जाएगा, लॉग ऑफ 100 राइट अपॉन में है बेटा 100 फैक्टोरियल एंड द बेस इज 100, ठीक है, द बेस इज 100। अब देखो यहाँ पे लॉग की एक प्रॉपर्टी अगर हमें पता है तो बहुत इजीली एक चीज हमें समझ में आती है। देखो ध्यान से, लॉग ऑफ ए रेज टू द बेस बी, राइट, लॉग ऑफ ए टू द बेस बी कैन ऑल्सो बी रिटन एज 1 ओवर लॉग ऑफ बी टू द बेस ए। क्या ये कोई नई चीज है? नहीं, ये नई चीज नहीं है बेटा, ये वही बेस चेंजिंग फॉर्मूला है जो आपने अभी अभी पढ़ा था। जैसे देखो मैंने तुम्हें क्या बताया था कि तुम इसे किसी भी बेस में लिख सकते हो, log of a to the base c over log of b to the same base c, ये base same होना चाहिए, right? तो मैं इस base को अगर a कर देता हूँ बेटा, अगर मैं इस base को a कर देता हूँ तो ऊपर क्या बन गया, 1 बन गया ना, और ये चीज क्या बन गई, log of b to the base a, तो ये यहीं से निकल के आता है, right? ऐसी कोई नई चीज नहीं है, ये आपने अभी अभी पढ़ा भी है, ठीक है, और आई एम श्योर आपने पहले भी पढ़ रखा होगा। तो कभी भी अगर log of a to the base b है और आपको लग रहा है कि इसका ऊपर नीचे न्यूमरेटर डिनोमिनेटर चेंज करना है, तो फिर आप कुछ इस तरीके से यूज कर सकते हैं। इसका क्या फायदा होगा, अभी बेस हर जगह पे चेंज हो रहा है, जब बेस चेंज होता है तो हम लोग प्रॉपर्टी नहीं अप्लाई कर पाते हैं, जब बेस सेम होता है तो हम लोग प्रॉपर्टी यूज करते हैं। कोई भी जो प्रॉपर्टी है, वेदर इट इज सम प्रॉपर्टी, प्रोडक्ट प्रॉपर्टी, कोशेंट प्रॉपर्टी, राइट, वो सारी प्रॉपर्टी कब हम लोग अप्लाई करते हैं, व्हेन द बेस इज सेम। एंड द प्रॉब्लम विद दिस एक्सप्रेशन इज द बेस इज चेंजिंग, द बेस इज 2 3 एंड सो ऑन टिल 100, एवरी टर्म इट हैज अ डिफरेंट बेस, सो आई वांट टू यूज दिस प्रॉपर्टी
and I want to bring the base everywhere uniform, and the base would be what? Definitely 100 factorial, right? Har jagah pe base mein se first term mera abhi kitna ban jayega? First term will become log of 2 to the base 100 factorial. Next term kya hoga bachcho? That will be log of 3 to the base 100 factorial. And I'm sure all of you know the meaning of factorial. Factorial is what? Multiplication of natural numbers till 100. Agar yahan pe 100 hai to 100 tak ka multiplication hoga. And so on. This will continue till where? This will continue till log of 100 to the base 100 factorial. Now that the base is same, and we know that log of m plus log of n is nothing but log of m into n. Yani ye sare numbers kya ho sakte hain? Multiply ho sakte hain. Agar ye sare numbers multiply ho sakte hain bachcho, to mere paas kya aayega? Log of 2 into 3 into dot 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 till what? Till 100. And what is the base? The base is 100 factorial. And I hope you remember that 2 se leke 100 tak ya fir 1 se leke 1 mein agar multiply bhi kar dun koi farak nahi pad jayega, right? So the value is nothing but 100 factorial actually. So 100 factorial to the base 100 factorial. And this is a very, very known thing for us. What is the answer? The answer is 1. I hope it is okay. If it is not okay, please don't hesitate in asking your doubts. Okay? Please don't hesitate in asking your doubts. I'm moving on to the next question. As none of you has... Okay, Rishabh, if you have anything to ask, you can use your mic or the chat box. You have just raised your hand, Rishabh. So if you have anything to ask, you can. सर आप फिर से वो प्रॉपर्टी बता सकते हैं जो अभी आपने बताई थी log a upon b वाली. Why not? देखो भाई यहाँ पे बताता हूँ लेफ्ट साइड पे. ये अभी मैंने पहले ही बताई थी बेटा. क्या बताई थी? कि log of a to some base b, इसको मैंने बोला था क्या? Base changing property can be written as log of a to the base c over log of b to the base c. जो भी बेस तुम ऊपर ले रहे हो वही सेम बेस नीचे भी होना चाहिए कंपलसरीली, ठीक है? तो अब यहां समझने की बात ये थी बेटा कि अगर मैं यहां पे बेस सी के जगह पे बेस ए लेता तो मुझे न्यूमरेटर क्या मिलता? log of a to the base a which is 1, और ये चीज क्या बनती? log of b to the base a. यानी log of a to the base b can be written as 1 over log of b to the base a. ये चीज निकल के कहां से आती है? बेस चेंजिंग प्रॉपर्टी से निकल के आती है. इज इट ओके? यस सर, थैंक यू. राइट, सो लेट अस प्रोसीड टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. दिस अगेन आईएएफ 2013 क्वेश्चन. लेट्स सी क्या है. लॉग ऑफ बेस 13, लॉग ऑफ बेस 21, और एक्सप्रेशन में क्या है मेरे पास? अंडर रूट ऑफ एक्स प्लस 21 अंडर रूट ऑफ एक्स, ठीक है, is equal to 0, then find the value of x. हमें यहाँ पे x की वैल्यू बतानी है. इस तरह के क्वेश्चन ना करने में बहुत टेंशन नहीं होनी चाहिए. ध्यान से देखो, मैं तुम्हारी थोड़ी सी हेल्प करता हूँ. मैंने तुम्हें अभी अभी एक चीज बताई थी कि देखो टाइम कम है तो मैं ज्यादा तुम्हें मौका दूंगा नहीं करने का, बिकॉज ज्यादा मौका दूंगा तो हम क्वेश्चन कम कर पाएंगे, ठीक है? इसलिए मैं पीडीएफ तुम्हें दे दूंगा, तुम क्वेश्चन करते रहना अपने एंड पे. अभी पहले यहाँ पे कॉन्सेप्ट सीखने की कोशिश करते हैं ज्यादा से ज्यादा. मैंने अभी अभी तुम्हें बताया कि इफ दिस इज द केस देन ए इज रिटन एज व्हाट? बी रेज पर सी. सो नाउ दैट यू अंडरस्टैंड द पॉइंट टू बी अंडरस्टूड इज, जब मैं इस एक्सप्रेशन को लॉग वाले एक्सप्रेशन को यहां पे लिखूंगा, चलो मैं इसको इधर लगा देता हूं सो दैट यू रिमेंबर दिस. ये वाली लॉग अगर मैं हटाता हूं तो मेरे पास क्या बचेगा? मेरे पास बचेगा लॉग ऑफ ये अंडर रूट ऑफ एक्स प्लस 21, राइट? x प्लस 21. मेरे ख्याल से ये 21 अंदर होना चाहिए था, बिकॉज तभी यहाँ पे अंडर रूट एक्स अलग से रखा है, ठीक है? और ये अंडर रूट एक्स इज इक्वल टू, मैं क्या लिखूंगा इसको? 13 रेज टू द पावर 0. और यहाँ का बेस कितना था? सेकंड लॉग का बेस कितना? 21. सो दिस इज व्हाट? 13 रेज टू पावर 0, ठीक है? सो 13 रेज पावर 0, आई होप एवरीवन नोस दैट इट इज 1. नाउ अब जब मैं सेकंड लॉग को यूजिंग द सेम प्रॉपर्टी एलिमिनेट करता हूँ तो मुझे क्या बचता है बेटा? दिस इज अंडर रूट ऑफ x प्लस 21 प्लस अंडर रूट ऑफ एक्स इज इक्वल टू व्हाट? 21 रेज टू द पावर 1, ठीक है, व्हिच इज डेफिनेटली व्हाट? 21. अब मुझे क्या करना है? मुझे एक्स की वैल्यू निकालनी है. अब इसको सॉल्व करने के लिए तो कोई बहुत मुश्किल काम नहीं है, इसको सॉल्व करना आपको आता है, ठीक है? तो कोई मुश्किल चीज नहीं है लॉग में, राइट? अभी तक आपको ऐसी कोई बहुत जबरदस्त वाली कोई चीज नहीं मिली. जस्ट दैट इफ यू रिमेंबर द प्रॉपर्टीज एंड इफ यू नो हाउ टू अप्लाई देम, यू कैन ऑलवेज रीच द आंसर, ठीक है? इस तरह के इक्वेशन आई एम प्रीटी श्योर सॉल्व करने में कोई परेशानी आपको नहीं आती होगी, ठीक है? फिलहाल इसका आंसर जो आ रहा है वो none of the above आ रहा है, यानी इनमें से कोई सा भी नहीं, ठीक है?
ठीक है, अगर कोई चाहता है सॉल्व करना, मतलब दे वांट मी टू सॉल्व, आई कैन सॉल्व इट राइट अवे, और कर ही लो कर ही लो, इतने देर में बोलूंगा, इतने देर में हम लोग सॉल्व कर लेंगे। 21 माइनस रूट एक्स, एक तरफ रूट एक्स को ले आओ और फिर इसको स्क्वायर करो तो ज्यादा ईजी है, राइट। अदरवाइज भी हालांकि दो बार स्क्वायर करना ही पड़ेगा, बट स्टिल ऐसे और थोड़ा सा सही रहता है। मेरी मैं तो ये एडवाइस करूंगा कि आप एक दो अंडर रूट्स को डिफरेंट साइड में रखो और फिर स्क्वायर करो। तो दिस व्हाट 21 का स्क्वायर व्हिच इज 441 प्लस बी स्क्वायर, राइट, माइनस 2ab, दैट मींस माइनस 42x, ठीक है, माइनस 42 रूट एक्स, दिस एक्स इज गॉन, कितना आ गया माइनस 42 रूट एक्स। इसको उठा के इस तरफ लेके जाओगे कितना कितना बचेगा बेटा, मे बी 420 विद अ नेगेटिव साइन, नेगेटिव नेगेटिव तुम्हारा पॉजिटिव हुआ, ये तुम्हारा कितना बन गया 10। सो व्हाट इज द वैल्यू ऑफ एक्स, एक्स इज कमिंग आउट टू बी 100। इज इट अमंग द ऑप्शंस? डेफिनेटली नो। इज इट ओके एवरीवन? आई होप दैट इज फाइन। लेट मी सी योर हैंड्स इफ यू आर अंडरस्टैंडिंग एवरीथिंग। पीपल शो मी योर हैंड्स इफ यू आर अंडरस्टैंडिंग एवरीथिंग। I want to see the hands up fast, quickly. जिनको चीजें समझ में आ रही हैं हाथ ऊपर करके बताओ। विशाखा भारद्वाज, विनीत, संभव, तुम लोगों को समझ में आ रहा है? सुरभि, right? Good enough. And the rest of you. Those who are regular with me, I'm sure, उनको समझ में आ रहा होगा, नहीं तो वो मुझे छोड़ते ही नहीं है, बिना समझे वो छोड़ते नहीं मुझे, which is very good. चलो ठीक है, so moving on to the next question, right? This is easy, फटाफट से देखते हैं कौन से लोग मुझे फटाफट से, चलो यार आंसर सामने दिख रहा है फिर तो चीटिंग कर लोगे तुम लोग, चलो वैसे ही देख लेते हैं। If 2 is the logarithm of a number, right? See, देखो लैंग्वेज कैट वाले एग्जाम में पार्टिकुलरली जो लोग कैट के लिए सोच रहे हैं उसमें लैंग्वेज की अंडरस्टैंडिंग बहुत इंपॉर्टेंट होती है, राइट। इफ 2 is the logarithm of a number, that means the number is not known to you, right? This is the number jiska log 2 hai. Dhyan se samajhne ki samjho, theek hai? Logarithm of a number, 2 the base root 3, the base is root 3, theek hai? Then find out the logarithm of the same base, 2, then find the logarithm of the same number with the base this, okay. Hame isi number ka, agar main base 3 root 3 kar dun, toh mera kitna answer aayega? No problem. देखो भाई, अगर ये वाली चीज इतनी है तो इस बात को तुम ऐसे समझो, ये जो 3 है ना, 3, इसको मैं क्या लिख सकता हूँ बेटा, इसको मैं 3 raised to 1/2 लिख सकता हूँ क्या? अंडर रूट 3, कैन इट बी रिटन एज 3 raised to 1/2? आई होप यू विल से यस, राइट। इफ यू से यस, इफ यू से यस, तो समझने की बात यह है, ये जो 1/2 है, जो बेस है, राइट, वो बेस कहाँ जाती है? डिविजन में, यानी 1/1/2 क्या बनेगा? 2 टाइम्स बनेगा। यानी कि मुझे ये बात समझ में आती है कि log of n to the base 3 is nothing but 1. यानी ये जो नंबर जिसकी ये बात कर रहे हैं, ये नंबर क्या है? ये नंबर मेरा 3 है, बस क्वेश्चन ही खत्म हो गया ना। जैसे तुम्हें नंबर पता लग गया, उसके बाद तो कुछ बचा नहीं बेटा। log of 3 and this is what? 3√3, the base is 3√3, and I hope you can see that 3√3 is nothing but 1 + 1/2, which is 3/2, ठीक है? 3√3 is what? It is 3 raised to 3/2. भाई ये सब बेसिक बातें हैं, ठीक है? There is 1 and there is 1/2, that means it is 3 raised to 3/2, right? The moment you understand this, कि ये जो base है ये 3 raised to 2 है, तो ये value तो exactly same हो गई, तो ये 3 raised to 1/2 इसका ये कहाँ जाएगा? और ऊपर denominator में चला जाएगा, क्या जाएगा? 2/3 आ जाना चाहिए, 2/3 is the answer, ठीक है? So that was another easy question. अब मैं यहाँ पे कुछ questions skip कर रहा हूँ, ठीक है? थोड़े आगे की तरफ बढ़ते हैं, एक दो क्वेश्चन और MBA का लेते हैं, फिर हम अगले पैटर्न पे चलेंगे। चलो ये देखते हैं, Z का क्वेश्चन है, राइट? Z के क्वेश्चन जनरली ज्यादा अच्छे होते हैं। तो लेट अस सी द डोमेन ऑफ द फंक्शन। नाउ अब किसकी बात कर रहे हैं? ये डोमेन की बात कर रहे हैं, ठीक है? डोमेन का मतलब क्या होता है? डोमेन का मतलब होता है x की वो सारी वैल्यूज जिसके लिए ये फंक्शन डिफाइंड होगा, यानी कि एक रियल वैल्यू देगा। इसका आउटपुट क्या आना चाहिए? एक रियल नंबर आना चाहिए, तो उसको क्या बोलते हैं? डोमेन बोलते हैं, ठीक है? तो देखते हैं डोमेन कैसे हम लोग निकालेंगे भाई। तो आपको पता है कि ये जो वैल्यू है, राइट, अगर मैं कभी भी log of a to the base b की बात करता हूँ, तो a should always be greater than zero. जो भी नंबर है वो हमेशा greater than zero आएगा। log is not defined for zero or less than zero. It is defined for numbers which are greater than zero.
the base is also greater than 0 and the base can never be equal to 1. ये तीन बेसिक बातें अगर आप ध्यान रखेंगे तो इस तरह के डोमेन वाले क्वेश्चंस में आपके लिए काफी यूजफुल होगा, ठीक है? ये कुछ बेसिक बातें अगर आप ध्यान रखते हैं तो ये डोमेन वाले क्वेश्चंस में काफी आपके लिए यूजफुल होगा, ठीक है? तो आइए विद दिस बेसिक नॉलेज देखते हैं क्या पॉसिबिलिटी बनती है. यू हैव एनीथिंग टू से एनीवन? किसी का माइक अभी यूज हो रहा था. ओके एनीवेज, तो ये मैं वैल्यू देख रहा हूँ. This is coming out to be what? This is coming out to be 20x minus x square minus 91. देखो अब यहाँ पे क्योंकि तीन बार log है बेटा, तो समझने की बात ये है कि ये जो सबसे बाहर वाला log है, this thing should be greater than zero, right? ये because everything should be greater than zero, no? हर log में जितनी जो भी अंदर value आ रही है, जो सबसे बाहर जो log है हम वहां से शुरू करेंगे. यानी ये expression मैंने लिखा, इसके पहले क्या है मेरे पास? log to the base 5. और इसके पहले क्या है बच्चों? log of base 3. log of base 3, ठीक है? This expression is what? This expression is greater than 0, not even greater than equal to, ठीक है? कहीं पे भी अगर आपको कुछ समझने में परेशानी हो बेटा, please don't hesitate, you can use the chat box, right? preferably, और अगर mic use करना चाहो तो कर सकते हो, है ना? preferably use the chat box. तो फर्स्ट थिंग इज व्हाट, कि मैं इस एक्सप्रेशन को ग्रेटर देन जीरो से मैंने इसको स्टार्ट किया, ठीक है? जैसे ही मैंने इस एक्सप्रेशन को ग्रेटर देन जीरो से स्टार्ट किया तो अब क्या करूंगा, मैं इसको बेस को ओपन करता हूँ, राइट? वही लॉग की प्रॉपर्टी यूज करके. तो क्या होगा भाई, हमें मालूम है कि लॉग ऑफ ए टू द बेस बी इज इक्वल टू सी होता है. तो मैं इसको क्या लिखता हूँ, ए इज इक्वल टू बी रेस पार सी, राइट? ये वाली चीज तो अभी तक हमने कितनी बार ही देख ली, राइट? जैसे ही ये बात हमें समझ में आती है तो मैं क्या करूंगा, इस लॉग को यहाँ से कैंसिल करूंगा और 3 को उठा करके रख दूंगा इधर. क्या आएगा? 3 रेज टू द पावर 0. 3 रेज पर 0 इज नथिंग बट व्हाट? 3 रेज पर 0 इज 1. तो हम यहां तक पहुंच गए, बहुत बढ़िया. अब क्या आया, अब फिर से इस वाले लॉग को भी यहां से हटाते हैं, ठीक है? इस लॉग को हटाया तो यहां कितना आ गया, 5 रेज टू द पावर 1 व्हिच इज 5. यानी तुम्हारे पास एक बढ़िया सी एक्सप्रेशन आ गई. व्हाट इज दैट? 20x माइनस x स्क्वायर माइनस 91 इज ग्रेटर देन 5. आप कहो तो इस 5 को भी उठा के इधर ले आए, यानी कि माइनस 5 इज ग्रेटर देन 0. अब ध्यान रखना बेटा, जब कभी तुम इनइक्वालिटी डील कर रहे हो, ठीक है? तो इनइक्वालिटी में अगर तुम्हारे पास ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन है तो x स्क्वायर कोएफिशिएंट को पहले तुम पॉजिटिव बनाओ, राइट? x स्क्वायर कोएफिशिएंट को पॉजिटिव बना लो. और आप कभी भी क्या करते हो इनइक्वालिटी में, अगर माइनस 1 से मल्टीप्लाई करते हो द साइन ऑफ द इनइक्वालिटी रिवर्सेस. दैट मींस आपके पास क्या आ जाएगा बेटा, आपके पास आ जाएगा x स्क्वायर माइनस 20x, राइट? बिकॉज ये वाली चीज अगर पॉजिटिव होगी तो ये नेगेटिव हो जाएगी. और ये कितना था आपका, माइनस 96. माइनस 96 क्या बन जाएगा, प्लस 96. दैट इज लेस देन इक्वल टू 0, राइट? ये वाली साइन इनइक्वालिटी की चेंज हो जाएगी. अब क्या ये फैक्टराइजेबल है? क्लियरली यस. कितना, 12 और 8 मुझे दिख रहा है. 12 8 जाए इज व्हाट, 96. दैट मींस मेरे पास x माइनस 12 इनटू x माइनस 8. हालांकि इतने पे अगर मैं ऑप्शंस देखता हूं तो मैं इतने पे ही ऑप्शंस में ये वाला ऑप्शन मार्क कर दूंगा. लेकिन हाँ, इसकी थोड़ी सी आगे बढ़ के भी एनालिसिस कर लेते हैं, बिकॉज अच्छा क्वेश्चन है. ऐसे क्वेश्चन जेई में भी खूब मिलते हैं, ठीक है? जो लोग जेई की प्रिपरेशन कर रहे हैं वो ये बात जानते हैं, जेई में भी और एनडी में भी ऐसे क्वेश्चन खूब मिलते हैं, ठीक है? तो आइए देखते हैं. जब कभी भी आप इस स्टेज पे पहुंच जाएं तो आप क्या करें, आप इन वैल्यूज को नंबर लाइन पे रिप्रेजेंट कर लीजिए. नंबर लाइन यानी छोटे नंबर्स लेफ्ट साइड, बड़े नंबर राइट साइड, विच इज 8 एंड 12, राइट? इनको हम लोग क्रिटिकल वैल्यूज कहते हैं. क्रिटिकल वैल्यूज वो वैल्यूज होती हैं जिसके लिए एक्सप्रेशन या तो जीरो बन जाए या फिर इनफिनाइट बन जाए. यानी कि अगर आपका न्यूमरेटर जीरो होगा या फिर डिनोमिनेटर जीरो होगा, आपने उसको नंबर लाइन पे रिप्रेजेंट कर लिया. फिर आप क्या करो, किसी भी एक जगह पे चेक कर लो कि तीन इंटरवल्स बने ना, इंटरवल नंबर 1, इंटरवल नंबर 2, इंटरवल नंबर 3, कहीं भी चेक कर लो. जैसे मैंने जीरो पे चेक किया, जीरो किधर आएगा, इंटरवल नंबर 1 में. मैं इसको 1 कह रहा हूँ, इसको 2 कह रहा हूँ और इसको 3 कह रहा हूँ, ठीक है? मैंने देखना है कौन सा इंटरवल इसको सेटिस्फाई करेगा, ठीक है? तो मैंने जीरो पे चेक किया, जीरो इधर है 8 के लेफ्ट साइड पे. जीरो पे आ गया नेगेटिव और ये भी नेगेटिव. नेगेटिव इनटू नेगेटिव इज पॉजिटिव. ध्यान रखना इसमें क्या होता है, वेवी कर्व मेथड होता है. अगर यहाँ पे कभी पॉजिटिव आ गया तो यहाँ नेगेटिव आएगा और यहाँ पॉजिटिव आएगा, राइट? आपको क्या चाहिए, आपको लेस देन जीरो चाहिए. लेस देन जीरो मीन्स व्हाट, यू नीड द नेगेटिव थिंग. सो नेगेटिव थिंग आपको कहाँ से कहाँ मिल रहा है, 8 से लेकर 12 तक, राइट? क्योंकि यहाँ पे लेस देन है, इक्वल टू नहीं है, तो फिर आपका आंसर क्या हो जाएगा, ओपन ब्रैकेट 8 से लेके 12 तक, एंड व्हिच इज द करेक्ट आंसर, ठीक है? सो आई होप इट इज अंडरस्टूड बाय यू. इफ इट इज नॉट अंडरस्टूड यू कैन रेज योर हैंड एंड यू कैन यूज द माइक.
ठीक है, अच्छा क्वेश्चन था और ऐसे क्वेश्चन आपको एग्जाम में मिल सकते हैं, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, किसी भी एग्जाम में ये, मतलब ये तो ऐसा क्वेश्चन है जो हर हर तरह के एग्जाम में पूछे आते हैं। लास्ट वाली बात एक बार दोबारा बता दीजिए। लास्ट वाली बात एक बार से दोबारा देख लीजिए बेटा, आप क्या करो, आप इसको नंबर लाइन पे रिप्रेजेंट कर लो। आपने नंबर लाइन पे रिप्रेजेंट कर लिया, अब ये है ना, ये लॉग का कॉन्सेप्ट नहीं है, इनइक्वालिटी का कॉन्सेप्ट है एक्चुअली, राइट। लॉग का कॉन्सेप्ट यहीं तक था जो हमने इसको सॉल्व कर लिया, राइट। उसके बाद जो है ये इनइक्वालिटी का कॉन्सेप्ट है जो आपको थोड़ा ठीक से समझ लेना चाहिए, ध्यान से समझना। मैं एक बार फिर से बताता हूँ, मैंने बोला नंबर लाइन को क्रिटिकल वैल्यूज को नंबर लाइन पे रिप्रेजेंट करो। आपके पास 8 और 12 दो क्रिटिकल वैल्यूज हैं, आपने नंबर लाइन पे रिप्रेजेंट की। जितनी वैल्यूज होंगी नंबर ऑफ इंटरवल्स उससे एक ज्यादा होंगे। अगर नंबर लाइन पे सिर्फ एक वैल्यू है तो इंटरवल्स कितने हैं? दो। नंबर लाइन पे दो वैल्यू है तो तीन इंटरवल्स है। अब तुम्हें देखना यह है कि तुम्हें इसमें से कौन सा इंटरवल इस इन इक्वेशन को सेटिस्फाई कर रहा है, ठीक है। इक्वेशन में तुम्हारे पास वैल्यूज मिलती है, इन इक्वेशन में तुम्हारे पास रेंज ऑफ वैल्यूज मिलती है, ठीक है। दिस इज व्हाट दिस इन इक्वेशन, राइट, समथिंग व्हिच इज नॉट इक्वल, इन इक्वालिटी, ओके। यहां तुम्हें रेंज ऑफ वैल्यूज मिलेंगी। तो यहाँ पे हमने देखा, हमने जीरो पे चेक किया, जीरो पे कितना आ रहा है, -12 - -8 विच इज +96। +96 इज पॉजिटिव, तो मैंने इस इंटरवल को पॉजिटिव कर दिया, जिधर जीरो आ रहा था उसको पॉजिटिव कर दिया। अब मैंने बोला आगे चेक करने की जरूरत नहीं है, अगर एक बार तुम्हें पॉजिटिव मिल गया तो ये ऑल्टरनेट चलता है, अगर ये पॉजिटिव है तो ये नेगेटिव और ये पॉजिटिव होगा, ठीक है। अब तुम्हें क्या चाहिए, तुम्हें चाहिए था लेस देन जीरो। यहाँ देखा करो क्या चाहिए, तुम्हें चाहिए लेस देन जीरो, राइट। लेस देन जीरो का मतलब क्या होता है, नेगेटिव। तो हमें नेगेटिव इंटरवल में देखा, नेगेटिव इंटरवल कौन सा मिल रहा है, सेकंड इंटरवल, वो क्या है, 8 से लेकर 12 तक, विच इज द आंसर। आई होप दैट इज फाइन, ओके, आई होप दैट इज फाइन। सर व्हाट वी डिड विद द लॉग 7 इन द स्टार्टिंग, अच्छा, अरे भाई लॉग 7 इन द स्टार्टिंग में कुछ नहीं किया भाई, ये जो पूरा एक्सप्रेशन है, दिस थिंग शुड बी ग्रेटर देन 0 एज फ्रॉम द बेसिक प्रॉपर्टी ऑफ लॉग, ये जो पूरी चीज है, ये जो एक्सप्रेशन है, ये शुड बी ग्रेटर देन 0। तो हमने इस पूरे एक्सप्रेशन को ग्रेटर देन 0 लिया, तो हमने स्टार्ट ही यहीं से किया, लॉग 7 तो वैसे यहां पे चाहे, यहां चाहे कोई भी लॉग होता वो चीज गायब ही हो जाती, बिकॉज ए शुड बी ग्रेटर देन 0, लॉग ए टू द बेस बी से कोई मतलब ही नहीं है, ए शुड बी ग्रेटर देन 0। तो पहला लॉग जो 7 था ये तो पहले गायब हो गया, ठीक है, बिकॉज ऑफ सिंपल प्रॉपर्टी की लॉग के अंदर जो एक्सप्रेशन है वो हमेशा 0 से बड़ा होना चाहिए, ठीक है। आई होप दैट इज ओके चिल्ड्रन, आई विल प्रोसीड अहेड, ठीक है, आगे बढ़ूंगा। एमबीए के कुछ क्वेश्चन डिस्कस हो गए हैं, ये सब आप ट्राई कीजिएगा, आंसर्स आपके पास हैं, ठीक है, सब सिंपल सिंपल क्वेश्चंस हैं, ट्राई कीजिएगा इसको। मैं थोड़े से गेट के क्वेश्चन डिस्कस करना चाहता हूँ, ठीक है, इसको भी देख लो, राइट। ये गेट और डिफरेंट पीएसयू में आए हुए क्वेश्चंस हैं, जैसे सपोज कीजिए मैं डिफरेंट वेबसाइट, डिफरेंट बुक्स अलग अलग जगह से स्कैन कर करके ये सब चीजें निकाली हैं, सो लेट्स सी। गेट के क्वेश्चन जनरली मैंने देखा है ईजी ही होते हैं, थोड़ा कैलकुलेशन इंटेंसिव होते हैं बट ईजी होते हैं। देखो जैसे फर्स्ट क्वेश्चन है, द लॉगरिथम ऑफ दिस टू द बेस दिस इज इक्वल टू व्हाट, यानी तुम्हें बताना है कि ये जो लॉग है किसका, 1728 का बेस कितना है, 2√3, इसकी वैल्यू कितनी होगी। द गुड थिंग इज यू हैव ऑप्शंस, राइट, और यहां पे अगर तुम थोड़ा सा दिमाग लगाओ, थोड़ा सा ज्यादा नहीं, क्या कि हमने लॉग की बेसिक डेफिनेशन पढ़ रखी है, तो ये जो 1728 है, 1728 है, ये एक्चुअली में है क्या, ये 2√3 raised to the power x है, यानी इसकी कौन सी वैल्यू, हम इसकी पार कितनी बार बढ़ाएंगे ताकि मुझे ये 1728 मिल जाए। अब यहाँ पे मैं सीधे सीधे ऑप्शंस को देखना शुरू कर दूंगा, राइट, आई विल चेक फॉर 5 और 6। पहले तो मैं हमेशा इंटीग्रल वैल्यूज ही चेक करता हूँ, या तो 5 या 6 देखूंगा। अगर 5 देखता हूँ, लेट से मैं 5 देखता हूँ, 5 देखता हूँ तो ये मुझे समझ में आता है कि 2 की पावर 5 इज 32 एंड 3 की पावर 5 इज नथिंग बट 3 स्क्वायर हो जाएगा 9 और वो हो जाएगा उसका स्क्वायर यानी कि 81 3 और पावर 4 है तो ये कितना हो जाएगा, ये 9 हो जाएगा, क्या 9 हो जाएगा, 9√3 हो जाएगा, ठीक है। तो 32 9s, ये कहीं से कहीं 1728 के आसपास तो नहीं पहुंच रहा, यानी मैं इसमें 5 कभी भी चेक नहीं करूँगा, मतलब x की वैल्यू कभी भी 5 नहीं हो सकती। फिर क्या चेक करूँ, डेफिनेटली मैं 6 चेक करता हूँ, आओ 6 चेक करते हैं। सो 2 raised to the power 6 एंड √3 raised to the power 6, 2 raised to the power 6 कितना हो जाता है बच्चों, दिस कमिंग आउट टू बी 64 एंड √3 यानी ये कितना हो गया, ये 3 raised to the power 1/2 यानी 3 cube कितना हो गया, 27। अब देखो 64 × 27 मल्टीप्लाई करके कितना आएगा पता नहीं, लेकिन मेरा कॉन्फिडेंस बढ़ जाता है इस चीज से दैट 7 4s 28 होता है, यानी लास्ट रीड तो 8 ही होगा। आप चाहो तो आगे मल्टीप्लाई करके देख लो, मैं तो इतने पे मार्क कर दूंगा। आई विल गो फॉर दिस, इज इट ओके एवरीवन,
ठीक है. सो द आंसर फॉर ऑप्शन नंबर सी, ऑप्शन नंबर फर्स्ट इज सी, ऑप्शन नंबर सी. ठीक है, फर्स्ट क्वेश्चन इज सी. इफ देयर इज एनी डाउट यू कैन लेट मी नो. सम ऑफ यू ऑलरेडी गिव द आंसर्स. वेरी गुड श्रेयांश, शाबाश. ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं, एक क्वेश्चन और लेते हैं. इसमें रैंडमली थोड़ा आगे बढ़ के कुछ क्वेश्चंस लेते हैं. इसमें गेट पीएसक्यू के काफी सारे क्वेश्चंस मैंने देखे. सो लेट अस टॉक अबाउट दिस क्वेश्चन नाउ. आइए इसकी बात करते हैं, देखते हैं ये क्या चीज हो सकती है. ठीक है, थोड़ा अजीब सा लग रहा है राइट, बट बहुत ईजी है. अगर ध्यान से देखो तो बहुत ईजी है. ठीक है, कभी भी जब ऐसे क्वेश्चन आते हैं तो एक चीज ध्यान रखना कि लॉग के क्वेश्चन बहुत ज्यादा मुश्किल कभी नहीं बनते इन एनी एग्जाम. ठीक है, आइए देखते हैं. तो मैं अगर यहाँ पे इस क्वेश्चन को देखूं तो ये मेरे पास 3 बार लॉग यूज किया गया है. कोई बात नहीं, घबराने की जरूरत ही नहीं है. व्हाट इज द नंबर? द नंबर इज 6 5 5 3 6. ओके, अब यहां तक तो मुझे ध्यान रहता है कि मेरे पास सारे अगर ऑप्शंस जो हैं, सारे के सारे ऑप्शंस अगर इंटीग्रल हैं, इसका ये मतलब है ये 2 से कहीं ना कहीं कैंसिल हो रहा होगा. यानी ये जो नंबर है ये 2 की पावर में कुछ आना चाहिए. दिस मस्ट बी 2 रेज टू द पावर समथिंग. दिस मस्ट बी 2 रेज टू द पावर समथिंग. ठीक है, अब देखना है कि भाई ये समथिंग है क्या. तो मैं तुम्हें बताऊं अपने बारे में कि मुझे सिर्फ यहां तक याद है कि 1024 ये 2 रेज टू द पावर 10 होती है. और ये तो उससे भी आगे यार, ये तो उससे भी आगे है ना. तो कितना आगे देखें जरा, ये मुझे दिख रहा है 65,000 के आसपास. 65,000 यानी मैं अगर इसमें 64, क्योंकि 2 के मल्टीपल्स ही लूंगा ना, तो 64 क्या है, 2 रेज टू द पावर 6 राइट. 64 इंटू 1024 यानी कि 64 इंटू 1000 क्या, तो इतना ही आसपास आएगा. तो मैं इस बात को समझूंगा कि ये है क्या, ये 2 की पावर 16 है. ये जो नंबर मुझे बड़ा सा दिख रहा है ये नंबर क्या है, ये 2 की पावर 16 है. और जैसी इतनी सी बात मुझे समझ में आ गई, अब ये क्वेश्चन बिल्कुल ही बेकार क्वेश्चन बन गया राइट. व्हाट इज दिस? दिस इज 16 राइट. 16 इज नथिंग बट 2 raised power 4. ठीक है, 2 raised power 4. तो ये कितना बन गया, 2 raised power 4 यानी कि कितना हो गया बेटा, ये तुम्हारे पास आ गया 4 और ये बेस 2 और ये कितना हो गया 2. सो योर फाइनल आंसर डेफिनेटली इज ऑप्शन नंबर 2, ऑप्शन क्वेश्चन आंसर नंबर 2. इसमें हमने कुछ मिस तो नहीं किया, बिकॉज 2 तो इसमें ऑप्शन में दिख नहीं रहा. चलो एक बार फिर से देखते हैं. दिस वॉज 2 raised power 16. ठीक है, 2 raised power 16. तो यहाँ से मेरा जो आउटपुट मिला वो मिला 16. ठीक है, ये मुझे मिला 16 मिला. 16 को मैंने लिखा 2 raised to the power 4. सर आंसर 2 ही होगा. 2 ही होगा सर आंसर. हाँ, देख लेते हैं एक बार दोबारा से. कोई बात नहीं, ऐसा हो जाता है राइट. बुक्स में भी गलतियां होती हैं, ऐसी बात नहीं है राइट. एग्जाम में भी गलतियां होती हैं, कोई बड़ी बात नहीं. लेकिन फिर भी किसी को गलत करने से पहले एक बार मैं खुद से दोबारा चेक कर लेता हूँ अपने आप को ही राइट. सो दिस इज 16. This is 2 raised power 4. 2 raised power 4 is, यहाँ से मुझे 4 मिला. 4 मिला तो ये मैं भाई 2 ही आ रहा है. ठीक है, तो ये गेट की वेबसाइट से मैंने निकाली थी, तो यहाँ पे इसमें ऑप्शंस गलत दे रखे हैं. हो सकता है किसी ने टाइपिंग एरर किया हो, व्हाटएवर. सो फिलहाल इसका आंसर 2 आ रहा है. ठीक है, इफ देयर इज एनी डिस्कशन रिक्वायर्ड यू कैन ऑलवेज टेल मी. अच्छा, पहले से किसी ने बता रखा है श्रेयांश ने, ऑप्शंस गलत है. बिल्कुल सही बात है बेटा राइट. सो आई विल मूव ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन हियर राइट. एक क्वेश्चन और गेट से लेते हैं. Let's say we talk about log of x to the base 4, log of x to the base 2 minus 6. Then the value of x is, if this is, अब देखो इसमें कुछ printing mistake कर रखा है. ये is equal to कुछ होना चाहिए था ना, है ना, is equal to होना चाहिए था. इसको लिख रहने दो, 11th is रहने दो. Is equal to कुछ होना चाहिए था, इन्होंने is equal to कुछ दिया नहीं है. ठीक है, और कोई question pick करते हैं, because ये तो बहुत easy है, तो देख के पता लग रहा है. इसका answer तो देख के पता लग रहा है. इसका answer कितना आएगा, 1 आएगा. Right? तुम try करना. मैं तुम्हें दे दूंगा, बहुत इजी क्वेश्चन है, उसको रहने देते हैं. तो यार बेटर क्वेश्चन उठ, हाँ ये करो, ये थोड़ा सा इसमें ट्रिगोनोमेट्री यूज हो रही है, हालांकि ये भी इजी है राइट, बट ठीक है थोड़ा सा बेटर है. आपको क्या करना है, लॉग ऑफ टेन 1 डिग्री, लॉग ऑफ टेन ऑफ 2 डिग्री, लॉग ऑफ टेन ऑफ 50 डिग्री, इन सब की तुम्हें वैल्यू बतानी है. व्हाट इज द वैल्यू ऑफ दिस? तो देखो, बहुत बताना चाहोगे, टेल मी इन द चैट बॉक्स फास्ट. आई गिव यू 60 seconds, टेल मी द आंसर्स फास्ट. क्वेश्चन नंबर 16, व्हाट इज द आंसर? बहुत इजी क्वेश्चन है, एक्सट्रीमली इजी क्वेश्चन. अभी तक किसी ने नहीं दिया, ध्रुव का आ गया, ऑप्शन नंबर सी. शाबाश अद्विता, वेरी गुड. अर्पित, वेरी गुड, गुड इनफ श्रेयांश. ठीक है बच्चों, बहुत बढ़िया.
ऑप्शन सी बहुत इजी था, देखो इस बात को तुम बहुत आसानी समझ सकते, ठीक है, वेल डन वेल डन वेल डन, ओके बहुत बढ़िया, मोस्ट ऑफ यू हैव डन इट, और बहुत आसानी से तुम्हें इस बात को दिखना चाहिए था क्या कि एक सीरीज चल रही है 1 degree, 2 degree till 50 degree, तो तुम्हारे पास यहाँ बीच में एक मल्टीप्लीकेशन में एक टर्म ये भी तो आएगा बेटा, क्या log of tan 45 degree, और सबके सब मल्टीप्लीकेशन में log of tan 45 कितना होता है, 1 होता है, log of 1 to the base anything is always 0, एक भी टर्म अगर 0 हो गया तो फाइनल आउटपुट क्या आएगा, 0, so it was a very very simple question, I would say जबरदस्ती का इन्होंने एक डिफिकल्ट क्वेश्चन बनाने की कोशिश की थी, बट कुछ नहीं है, बेकार सा क्वेश्चन है. What can you say about 17th one? Yes, fast. I'm waiting. Tell me the answer. This is again easy question. Question number 17th. What is the answer? बहुत टाइम लगा रहे हो, देखो देखो भाई, सोचने का तरीका क्या होना चाहिए मैं बता रहा हूँ, टाइम कम है यार, थोड़े क्वेश्चंस और आगे भी, और भी बहुत सारे टाइप है डिस्कस करने को. श्रेयांश के आंसर कह रहा है 1, शायद 1 ही ठीक होगा, परहैप्स 1 इज करेक्ट, प्लीज पे अटेंशन ऑल ऑफ यू. देखो भाई, ये मेरे पास यहाँ पे बेस एक्स है, यहाँ पे बेस वाई है, यहाँ पे बेस जेड है, और ये 1 दिख रहा है. मैं इस 1 को पता है कैसे देख रहा हूँ, मैं इसको ऐसे देख रहा हूँ, मैं इसको देख रहा हूँ log of x to the base x. इससे क्या फायदा हो रहा है, log of a plus log of m, right? log of a plus log of b is nothing but log of a into b. यानी ये क्या बनेगा, log of x y z to the base x. यानी ये जो फर्स्ट एक्सप्रेशन है, अगर मैं तुम्हें दिखाना चाहूँ थोड़ा सा इसको जूम करके, ये जो फर्स्ट एक्सप्रेशन है ये कैसा दिखेगा तुम्हें, ये दिखेगा 1 over log of x y z to the base what? To the base x. Similarly, this would be what? Log of x, y, z to the base y. Right? The second term would be what? Log of, or वही base changing property जो तुमने अभी अभी पढ़ी है, वो तुम यहाँ पे apply करोगे. And again, the third thing. तो ये तुम्हारे जब तुम base changing property इसमें apply करोगे बेटा, तो ये बनेगा क्या? Log of x to the base x, y, z plus log of y to the base x, y, z and log of z to the base x, y, z. यानी जो तुम्हारे पास log of m plus log of n plus log of r कह लो, m and r हो जाएगा, because base same है, तो इन सबको multiply करोगे तो आएगा क्या तुम्हारे पास, log of x, y, z to the base x, y, z. And definitely this is what? 1. So another easy question, and the answer definitely is option number A, which most of you have given the answer correctly. ठीक है, तीन चार लोगों का आंसर मेरे पास आया है और सभी का आंसर बिल्कुल सही है. I'll move on. आइए आगे बढ़ते हैं, थोड़े से और क्वेश्चंस देखते हैं. ये देखो, ये एनडीए के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं. अब देखो, ये तो ओरल क्वेश्चन है बेटा, ये तुम अगर देखो तो ऐसा क्वेश्चन शायद कैट में या उसमें आईएफ में पूछा था, बिल्कुल सिमिलर क्वेश्चन था. बट तभी मैं कहता हूँ कि कहीं ना कहीं दूसरे एग्जाम के क्वेश्चन जो इसको तुम टारगेट नहीं भी कर रहे हो, तुम उसको भी करना शुरू कर दो तो कोई मुश्किल काम नहीं है. ये क्या बनेगा, बस बेस चेंजिंग प्रॉपर्टी यूज करोगे, ऊपर चला जाएगा, क्या होगा, ये बनेगा तुम्हारा लॉग ऑफ 2 टू द बेस एन, लॉग ऑफ 3 टू द बेस एन एंड सो ऑन, राइट. और n क्या है, 2017 फैक्टोरियल है, तो ये अल्टीमेटली बनेगा क्या, वही मल्टीप्लिकेशन रूल अप्लाई करोगे, एग्जैक्टली तुम्हारे पास बना जाएगा, राइट. सो वेरी वेरी इजी क्वेश्चन, ठीक है. व्हाट अबाउट द सेकंड क्वेश्चन, हालांकि आंसर यहाँ लिख रखा है, राइट, जहां भी मुझे आंसर्स मिल गए थे जिस सोर्स में वहां मैंने आंसर्स डाल दिए, जहां नहीं मिले थे मैंने छोड़ दिया, चलो ठीक है कोई बात नहीं, देख लेंगे कोई क्वेश्चन आएगा तो देख ही लेंगे, राइट, हो ही जाएगा. सो व्हाट इज द आंसर फॉर सेकंड वन एवरीवन. देखो यही बताता हूं, सिंपल प्रॉपर्टी यूज कर लो ना यार, क्या बनाओगे इसको, लॉग ऑफ एच टू एनी बेस, लेट्स से द बेस इज सी, मैं अभी न्यूमरेटर को लिख रहा हूं, ठीक है, ओनली द न्यूमरेटर, एंड दिस इज व्हाट, लॉग ऑफ अंडर रूट ऑफ अल्फा बीटा, जिसको मैं लिख लूंगा क्या, हाफ अंडर रूट ऑफ अल्फा बीटा, एंड द बेस इज व्हाट, डेफिनेटली द बेस इज सी. जब मैं डिनोमिनेटर की बात करता हूँ तो ये क्या हो जाएगा, अगेन log of h and log of what, log of alpha beta and gamma भी है इस बार, कोई बात नहीं, और half भी है, alpha beta and gamma, ठीक है. तो ये half half गया, log h गया, बचा क्या, log alpha beta this, तो it's a very simple question now, क्या रह गया बेटा, log of alpha beta gamma and log of alpha beta तुम्हारे पास space में आ जाएगा, तो इसका answer क्या हो जाएगा, option number C.
आई होप इट इज अंडरस्टूड टू ऑल ऑफ यू. चार लोगों ने आंसर भी दे दिया है, बिल्कुल सही बेटा. आंसर भी ऑलरेडी वहां पे लिखा हुआ है, तो कोई बहुत टेंशन वाली बात नहीं है. अगेन वेरी वेरी इजी क्वेश्चन राइट. एंड ये इज नॉट वेरी डिफिकल्ट एग्जाम राइट. ये क्वेश्चन देखो रिपीट हो रहा है, ये भी किसी और एग्जाम में आ रखा था, है ना. बिल्कुल सिमिलर क्वेश्चन एक्स वाई जेड था, यहाँ पे एबीसी दे रखा है ना. तो अब ये देखो ये कितना हो जाएगा तुम्हारे पास, ये लॉग ऑफ फाइव और ये बेस को मैं ये जो फाइव रूट फाइव है, समझने की बात है. मैं इसको क्या लिखूंगा, फाइव रेस पर थ्री बाई टू लिखूंगा, नहीं लिखूंगा राइट. तो थ्री बाई टू जो बेस की पार में होता है, थ्री बाई टू क्या होता है, डिविजन में चला जाता है. तो कितना आ जाएगा ये, टू बाई थ्री आ जाएगा, टू बाई थ्री आ जाएगा, टू बाई थ्री इज द आंसर. सो वेरी इजी क्वेश्चन चिल्ड्रेन राइट. आइए थोड़ा और अच्छे क्वेश्चन की तलाश करते हैं, देखते हैं और क्या होता है. देखो ये क्वेश्चन देखो, ये भी ऐसा क्वेश्चन मैंने तुम्हें कराया था बिल्कुल स्टार्टिंग में. ये देखो एनडीए में पूछ रखा है क्वेश्चन नंबर सिक्स, लॉग ऑफ टू, इफ लॉग ऑफ टू टू द बेस टेन इज दिस, देन हाउ मेनी डिजिट्स आर देयर इन 20 raised to 16. इसमें कितने डिजिट्स होंगे ये नोट पूछ रहे हैं. बहुत इजी क्वेश्चन है, कैसे करोगे भाई, लॉग निकाल लोगे ना, जितने भी उसका कैरेक्टरिस्टिक होगा उससे एक ज्यादा डिजिट्स होंगे राइट. लॉग ऑफ 20 रेज टू द पावर व्हाट, 16. ठीक है, ये बेस 10 में है तो हम इसकी वैल्यू निकालना चाहते हैं. कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 16 लॉग ऑफ 20. अब लॉग ऑफ 20 है ना, इस लॉग ऑफ 20 को मैं लिखना चाहता हूँ लॉग ऑफ 2 इंटू 10, यानी कि लॉग ऑफ 2 प्लस लॉग ऑफ 10. ठीक है, क्यों, बिकॉज लॉग ऑफ 20 मुझे नहीं मालूम, बट हाँ मुझे लॉग ऑफ 2 मालूम है. ठीक है, तो मैं लॉग ऑफ 2 और ये 10 ऐसे लिख लूंगा, ये क्या बन जाएगा, ये 1 बन जाएगा. और लॉग 2 की वैल्यू हमें हमेशा दे रखी होती है, व्हाट इज दैट, इट इज 0.301 एंड लॉग ऑफ 10 इज डेफिनेटली 1. तो ये कितना हो गया, 1.301 into 16. बस ये मल्टीप्लाई करके देखेंगे एंड जितने भी हमारे पास कैरेक्टरिस्टिक आएगा, यानी जो इसका इंटीग्रल पार्ट होगा उससे एक ज्यादा हमारा आंसर हो जाएगा. ठीक है, तो कितना आ रहा है भाई कैरेक्टरिस्टिक, मेरे ख्याल से यहाँ 20 पॉइंट समथिंग आएगा, करके देख लो. ये तुम्हारा हो गया 6 और ये हो गया 16. 20.81. हाँ बिल्कुल सही राइट, 20.81 आ रहा है. तो 20.81 जो आ रहा है बेटा, तो इसमें इसका आंसर क्या दोगे तुम, 21 दे दोगे. ठीक है, तो समझने की बात यह है कि आप अगर डिफरेंट एग्जाम्स के क्वेश्चंस को एनालाइज करो तो बहुत ज्यादा डिफरेंस मुझे तो नहीं दिखता, वही बेसिक प्रॉपर्टी यूज हो रही है राइट. आप देखो, लुक एट द रेंज दैट वी आर डिस्कसिंग टुडे राइट, एंड आई एम गिविंग यू द एग्जैक्ट क्वेश्चन दैट हैव बीन आस्क्ड इन डिफरेंट इयर्स इन डिफरेंट एग्जाम्स. ठीक है, तो इस बात को समझने की जरूरत है कि बहुत मुश्किल कुछ भी नहीं है अगर तरीके से पढ़ो तो. जैसे देखो एक क्वेश्चन और लेते हैं, लेट्स टॉक अबाउट क्वेश्चन नंबर 8. इट्स अ सिंपल क्वेश्चन ऑफ कैलकुलेशन, आई वुड से इट्स अ सिंपल क्वेश्चन ऑफ कैलकुलेशन राइट. अब ये देखो ये कितना हो गया, इसको मैं लिखूंगा, अगर मैं लॉग ऑफ 9 की बात करूं, लॉग ऑफ 9 टू द बेस 10 बेस 27, तो मैं इसको लिखूंगा लॉग ऑफ 3 का स्क्वायर और 27 को मैं लिख रहा हूं 3 क्यूब. ठीक है, यानी ये वाली चीज जो मुझे दिख रही है ये 2 बाई 3 की तरह दिख रही है. दिस एक्सप्रेशन, ये जो वैल्यू है फर्स्ट वन, ये मुझे 2 बाई 3 की तरह दिख रही है. ठीक है, सिमिलरली अगर मैं इसको देखूं तो 64 मुझे दिखता है 2 की पावर 6 और 16 दिखता है 2 की पावर 4. यानी ये मुझे जो चीज दिख रही है ये 6 by 4 की तरह दिख रही है. आई होप मेरी बात तुम्हें समझ में आ रही होगी. यानी जो न्यूमरेटर है वो कुछ और नहीं है, 2 बाई 3 इंटू 6 बाई 4 है. और अगर मैं डिनोमिनेटर सिमिलरली चेक करूँ तब ये कितना है, दिस इज 2 रेस पावर 1 बाई 2. ठीक है, 2 रेस पावर 1 बाई 2 एंड 4 दैट इज 2 स्क्वायर. तो ये 2 स्क्वायर कितना आ जाएगा मेरे पास, 1 बाई 2 हो जाएगा. इस तरीके से बहुत आसानी से आप चीज़ों को कर सकते हो. ठीक है, This is gone by 2. देखते हैं कितना रह गया. अभी मेरे पास न्यूमरेटर में रह गया 2 और मेरे पास और ये वाले 2 भी ऊपर आ जाएंगे राइट, दैट विल बी 2 इंटू 2 और डिनोमिनेटर में एक 2 रह गया. सो आई थिंक द आंसर शुड बी 4. ठीक है, द आंसर शुड बी 4. बिल्कुल सही, आयुष एंड विनीत दो लोगों ने आंसर दे दिया. मूविंग एट अब ये क्वेश्चंस तुम्हें ज्यादा परेशान नहीं करेंगे. चलो आईआईटी के कुछ क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, टाइम थोड़ा सा कम रह गया राइट. आइए 1980 में क्वेश्चन पूछा गया है, काफी पुराना क्वेश्चन है. लेट्स सी, लेट अस डिस्कस द फर्स्ट वन फर्स्ट ऑफ ऑल, फिर एक दो क्वेश्चन आगे से भी देखते हैं राइट. सॉल्व द फॉलोइंग, अब ये देखो ये सॉल्यूशन के ऊपर है, इसको सॉल्व भी करना है. ठीक है, तो चलो इसको भी डिस्कस करते हैं, काफी बढ़िया क्वेश्चन है ये. तो ये इनफैक्ट मैं बताऊँ, इसमें तुम्हारी इनइक्वालिटी का कॉन्सेप्ट भी लगेगा, लॉग का भी कॉन्सेप्ट लगेगा. ठीक है, डोमेन का कॉन्सेप्ट भी यहाँ पे आएगा. चलो देखते हैं, लेट अस डिस्कस क्विकली, लेट अस डिस्कस दीज टू क्वेश्चंस. लेट्स सी, उसके पास कुछ और टाइम रहता है तो और भी देखते हैं. So the least value of the expression 2 log of x to the base 10 log of 0.01 to the base x where x is greater than 1. हमें बताना है इस expression की least value बतानी है. ठीक है, चलो देखते हैं, let's see what can be said. First question,
इसको मैं लिख रहा हूं log ऑफ x टू द बेस 10 माइनस. अब ये जो log ऑफ 0.1 है बेटा, ये जो 0.001 है, मैं इसको लिखना चाहता हूँ 10^-2. आई होप यू वोंट माइंड दैट. ठीक है, मैं इसको क्या लिखना चाहता हूँ, 10^-2. यानी जब मैं इसका log लूंगा, राइट, जब मैं इसका log लूंगा तो मुझे क्या मिलेगा, -2. ठीक है, तो ये एक्सप्रेशन जो है, मैं इसको रैदर -2 लिखूंगा तो ये +2 हो जाएगा, और ये मेरे पास क्या बच जाएगा, log ऑफ 10 टू द बेस x. ध्यान देने की बात क्या है बेटा, कि यहाँ पे आपके पास log ऑफ x टू द बेस 10 है और यहाँ पे आपके पास log ऑफ 10 टू द बेस x है. ठीक है, अब कोई बहुत टेंशन वाली बात नहीं है, इस 2 को बाहर ले जाओ, इस 2 को बाहर ले जाओ, बचा क्या, अगर तुम log ऑफ x टू द बेस 10 को, तुम इस बात को शायद अच्छे से समझ लो कि हम लोग इसको क्या लिख सकते हैं, 1 log ऑफ x टू द बेस 10, राइट. अभी हमने ये बेसचेंजिंग प्रॉपर्टी पढ़ रखी है इन टुडेज क्लास ओनली. ठीक है, सो द मोमेंट यू लुक एट दिस एक्सप्रेशन, यू आर सपोज टू फाइंड द मिनिमम वैल्यू ऑफ दिस, यू हैव टू फाइंड द लीस्ट वैल्यू ऑफ दिस. ठीक है, अब इसकी लीस्ट वैल्यू निकालने के लिए हमें ये देखना पड़ेगा कि अब log x की मिनिमम वैल्यू कितनी हो सकती है. देखो log x की वैल्यू अगर हम ये देखते हैं, log x की मिनिमम वैल्यू कितनी हो सकती है, तो log x की मिनिमम वैल्यू सिर्फ और सिर्फ जो हो सकती है वो इक्वल होती है, राइट, इक्वल होती है इन द सेंस कि मैं x इज इक्वल टू 10 रखूंगा तो मुझे इसकी मिनिमम वैल्यू मिलेगी. अगर मैं x इज इक्वल टू 10 रखूंगा तो मुझे इसकी मिनिमम वैल्यू मिलेगी. ठीक है, ध्यान रखना, मैं इस बात को थोड़ा और अलजेब्रा से रिलेट करके बताता हूँ, सो दैट यू कैन रिमेंबर इट, बिकॉज क्वेश्चंस कई बार ना सेम कॉन्सेप्ट को घुमा फिरा के पूछ देते हैं. ठीक है, तो मैं इसको तुम्हें अलजेब्रा से रिलेट करके बताता हूँ. ये एक्सप्रेशन अगर तुम देखो तो ये वाई प्लस 1/5 के फॉर्म का है. ठीक है, वाई प्लस 1/5 के फॉर्म का है. ध्यान रखना, y प्लस 1/y की जो मिनिमम वैल्यू होती है ये सिर्फ 2 होती है. ठीक है, y प्लस 1/y की जो मिनिमम वैल्यू होती है वो कितनी होती है, 2 होती है. अगर तुम इसके पीछे का रीजन जानना चाहते हो तो वो भी हम लोग डिस्कस कर सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है. देखो ये भी बता देता हूँ क्यों, y प्लस 1/y, मैंने तुमसे कहा कि इसकी मिनिमम वैल्यू 2 होती है, क्यों होती है समझ लो इस बात को. ये है क्या, ये तुम्हारे पास वाई स्क्वायर है, ये तुम्हारे पास 1 है और ये y है. ठीक है, तुम कभी भी अगर यहाँ पे वैल्यूज चेक करोगे, तुम अगर यहाँ पे y को बड़ा करते हो तो ये नीचे भी तो छोटा होता है यार, राइट. तो मिनिमाइज, तुम्हें इस बात को करना है कि जब कभी मिनिमाइज करना होता है एक्सप्रेशन को तो ये हमेशा इक्वल टर्म्स पे ही होते हैं. कभी भी अगर आपके पास दो चीजों का सम या तीन चीजों का सम कॉन्स्टेंट है, लेट से इट इज 6, ठीक है, लेट से इट इज 6, तो बोला जाए बताओ ए बी सी, अगर हमें ये करना है कि भाई बताओ ए बी सी की वैल्यू, या फिर तुम इसको अपोजिट देखो, राइट, तुम्हारे पास ए इंटू बी इंटू सी है, ये तुम्हारे पास 8 दे रखा है और तुमसे बोला गया बताओ व्हाट इज द मिनिमम वैल्यू ऑफ ए बी एंड सी, ए प्लस बी प्लस सी, तो आप क्या करोगे, आप इसको इक्वल वैल्यू असाइन करोगे, द मिनिमम वैल्यू विल बी व्हाट, 6. तो इस चीज को ऐसे ध्यान रखना कि वो इक्वल वैल्यूज पे ही होती है. यानी अगर आप इतनी बातें समझ रहे हैं तो इसका आंसर डेफिनेटली हमारे पास क्या होना चाहिए, इसका आंसर हमारे पास होना चाहिए था 2 × 2 which is 4. 4 is not there among the options, so I'll go for option number D. Is it okay, everyone? You can just raise your hand if that is fine. Okay, fine. Good enough. आइए second question भी देखते हैं, right? Quickly jump. There are just 6 questions that have been asked in IIT till now. In the last almost 40 years I have checked, 1980 से लेकर के और अभी तक. हाँ, indirect questions बहुत सारे हैं, but direct questions सिर्फ 6 हैं, right? All these 6 questions, these are the 6 questions, that's all. चलिए एक question ये भी देखते हैं, let us see what is there in this question. Solve for x, हमें इसमें x की value बतानी है, और यहाँ पे 4 दिख रहा है, यहाँ पे log है, ये log है. ठीक है, ऐसा करते हैं, पहले सारे log को ना एक side लेके जाते हैं. Let us take all the log on one side. ठीक है, आइए देखते हैं log को, सारे log को एक साइड लेके चलते हैं और देखते हैं हमारे पास क्या बन रहा है. So if I take all the log on one side, right? इसी का आंसर भी आ गया है. None of these तो इसमें नहीं है बेटा, इसमें options ही नहीं है, right? शायद आप last question के लिए बोल रहे होंगे. No problem. So 6x square plus 23x plus 21. क्या ये factorize हो रहा है? क्या ये फैक्टराइज हो रहा है? None of these, yeah, previous one, I know, right. इसमें क्या करोगे, क्या ये फैक्टराइज हो रहा है 6x square? देखो जरा इसको फैक्टराइज करके, 6x square plus 23x plus 21.
मल्टीप्लाई करने पे मेरे पास जो वैल्यू आ रही है ये आ रही है 126, राइट? 126, अच्छा 126 मुझे शायद 14 और 9 से मिल जाएगा ना. I'll get it from 14 and 9. That means 14x और 9x में मैं इसको स्प्लिट करूंगा. आई होप आप मेरी बात को समझ पा रहे हैं. ठीक है, तो इस तरीके से मैं इसको जो वैल्यू है, राइट, आई वांट टू फैक्टराइज इट, बिकॉज फैक्टराइज करने से ना चीजें थोड़ी बेहतर दिखने लग जाती हैं. ओके, यहाँ जो भी चीज कॉमन आ रही है मैं इसमें कॉमन लेकर के यहाँ फैक्टराइज वाले टर्म लिखना चाहता हूँ. सो आई विल टेक इट 2x कॉमन. व्हाट डू आई गेट? आई गेट 3x प्लस 7. और यहाँ अगले टर्म में व्हाट डू आई गेट? आई गेट 3. सो दैट इज 3x प्लस 7 अगेन. ओवरऑल जो मेरे पास वैल्यू बच रही है दिस इज कमिंग आउट टू बी 3x plus 7 into 2x plus 3. And the base is 2x plus 3. देखो ये बड़ी अच्छी बात है, right? When you get, अब क्या तुम्हें अच्छा दिखने लग गया ना? अब यहाँ पे जब तुम log की property apply करोगे, this thing will be cancelled. ठीक है? ये वाली चीज cancel हो जाएगी. That is a very good side. Okay. इसी तरीके से जो दूसरा expression है, उसको भी मैं left side पे ले आता हूँ और फिर उसको भी factorize करके लिखता हूँ. ठीक है? I'll erase this calculation here because I need some space on the screen. So I'm erasing the calculation. अब मैं इस चीज को जब इधर लेके आऊंगा तो ये भी प्लस हो जाएगा. अब ये इसको मैं फैक्टराइज करने की कोशिश करता हूँ. दिस 4x स्क्वायर प्लस 12x प्लस 9. तो मुझे 36 बनाना है. 36 कैसे बनाऊं? 36 6 6 बना देता हूँ. ठीक है, 6 6 36 बन रहा है. सो 4x स्क्वायर प्लस 6x प्लस 6x प्लस 9. इफ आई टेक 2x कॉमन व्हाट डू आई गेट? 2x plus 3. और यहाँ पे मैं क्या कॉमन ले सकता हूँ? 3 कॉमन ले सकता हूँ. सो आई गेट 2x plus 3. यानी ये एग्जैक्टली 2x plus 3 का होल स्क्वायर बन रहा है. दिस 2x plus 3 होल स्क्वायर. सो दिस थिंग कैन बी रिटन व्हेन आई ब्रिंग इट टू द अदर साइड. मैं इसको लिख रहा हूँ ट्वाइस ऑफ लॉग ऑफ 2x plus 3 एंड द बेस इज 3x plus 7. दिस थिंग इज इक्वल टू व्हाट? दिस थिंग इज इक्वल टू 4. ठीक है, तो सबसे पहली चीज मैंने क्या की, मैंने इस एक्सप्रेशन को थोड़ा सा फैक्टराइज कर लिया, जिससे कि कैलकुलेशन थोड़ी मुझे अब रिड्यूस होती भी दिख रही है. ऐसा लग रहा है कि हाँ ये क्वेश्चन अब आसानी से हो सकता है. ठीक है, तो आइए, इफ दैट इज क्लियर टू यू, अगर यहाँ तक सारी चीजें आपको क्लियर हैं, तो अब इसके बाद मैं कुछ खास अप्लाई नहीं करने वाला हूँ. क्या अप्लाई कर रहा हूँ? लॉग ऑफ एम इंटू एन इज व्हाट? लॉग ऑफ एम प्लस लॉग ऑफ एन. ठीक है, तो मैं इसको लिखने वाला हूँ लॉग ऑफ एम प्लस लॉग ऑफ एन. राइट, लॉग ऑफ एम अगर आप देखो तो ये क्या बना तुम्हारे पास? लॉग ऑफ 3x plus 7 और द बेस इज 2x plus 3. ठीक है, 2x plus 3 एंड ये सेम वैल्यू है तो ये क्या मिल जाएगा बेटा? यहाँ से मुझे 1 मिल जाएगा. ठीक है, और ये वाली चीज जो मेरे पास है ये है ट्वाइस ऑफ लॉग ऑफ 2x plus 3 एंड द बेस इज 3x plus 7. सी द गुड साइड इज कि अगर आप दोनों लॉग को देख रहे हो बेटा, तो एक चीज जो है अगर y है तो दूसरी चीज 1 बाई वाई है. ठीक है, तो यहाँ पे इसको और इजी करके सॉल्व करने के लिए मैं ये सजेस्ट करता हूँ इनमें से किसी एक चीज को तुम y ले लो. राइट, किसी एक को y ले लो तो एक्सप्रेशन तुम्हें बहुत अच्छा दिखने लग जाएगा. एक्सप्रेशन क्या दिखेगा? दिस इज दिस वुड टर्न आउट टू बी y प्लस 1 प्लस 2 ओवर y इज इक्वल टू 4. इस 4 को भी उठा के इधर लेफ्ट साइड पे ले आते हैं. अब तो ये सिंपल क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गई ना यार, जिसकी वैल्यू निकालने में आपको थोड़ी भी तकलीफ नहीं होती है. व्हाट इज दिस? y स्क्वायर माइनस 3y, ठीक है, माइनस 4 प्लस 1 माइनस 3y प्लस 2 इज इक्वल टू 0. आई एम श्योर ऑल ऑफ अस नो हाउ टू फैक्टराइज दिस. y माइनस 2 y माइनस 1, दैट मींस यू गेट y इज इक्वल टू ईदर 2 और इट इज 1. राइट, ईदर 2 और इट इज 1. यानी ये जो वैल्यू तुमने ली थी y की वैल्यू क्या ली थी? ये दिस वाज लॉग ऑफ 3x प्लस 7. अब यार IIT का क्वेश्चन है तो थोड़ा तो अच्छा होगा ना. लेकिन हाँ, समझने की बात ये है कि मुश्किल नहीं है. ठीक है, कैलकुलेशन है, इसको मुश्किल नहीं कहते हैं. इट इज लेंथी, इट इज नॉट मुश्किल. ठीक है, ये चीज निकल के आई. अब यहाँ पे क्या बोला है? सॉल्व द वैल्यू फॉर x. अब यहाँ पे अगर मैं देखूँ तो ये यहाँ पे log की प्रॉपर्टी यूज करूँ तो ये जब मैं log हटाऊंगा तो इधर ये क्या चला जाएगा? 2x रेस पावर 3 की पावर 2 हो जाएगी. ठीक है,
2x raised by 3 की पावर 2 हो जाएगी। यहां से एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन आएगा, आपके पास x की दो वैल्यूज आएंगी, सॉल्व करोगे आप, ठीक है। सेकंड एक और चीज क्या होगी, जब ये इक्वल टू 1 होगा, जब इक्वल टू 1 होगा तो दूसरा एक्सप्रेशन तो बहुत इजीली आंसर दे रहा है हमें, इक्वल टू व्हाट, 2x + 3। तो यहां से तुम्हें x की वैल्यू बहुत क्लियरली दिखने लग जाती है, कितनी, x इज कमिंग आउट टू बी -4 आई गेस। बट ध्यान रखना x इज इक्वल टू -4 अगर तुम्हारा ये आंसर आया है तो तुम्हें ये देखना पड़ेगा कि -4 रखने पे कहीं पे कोई सा भी टर्म नेगेटिव नहीं बनना चाहिए, कहीं से भी कोई भी टर्म नेगेटिव नहीं बनना चाहिए। अगर एक भी टर्म नेगेटिव बन रहा है सो दैट वैल्यू इज नॉट एक्सेप्टेबल। एक्स की जितनी भी वैल्यू आ रही है, यहाँ से तुम्हें फर्स्ट एक्सप्रेशन से तुम्हें दो वैल्यू मिलेगी, यहाँ से तुम्हें एक वैल्यू मिल रही है, जितनी भी वैल्यूज एक्स की आ रही है बेटा आपको एक्सेप्टेबल वही वैल्यू होगी जिसमें लॉग के अंदर कहीं पे भी, ना ही यहाँ पे और ना ही बेस में, नथिंग शुड बी लेस देन 0, ठीक है, एवरीथिंग शुड बी ग्रेटर देन 0, ठीक है। जैसे मैं यहाँ पे रखता हूँ -2 रखता हूँ, कितना हो गया, -4 रखता हूँ, कितना हो गया, -8 +1, ये नेगेटिव हो गया, दैट मींस x = -4 इज नॉट एन एक्सेप्टेबल सॉल्यूशन। इट इज अ सॉल्यूशन बट इट इज नॉट एन एक्सेप्टेबल सॉल्यूशन, व्हाई, बिकॉज़ इट डज नॉट फॉलो द प्रॉपर्टी ऑफ लॉग। एम आई क्लियर चिल्ड्रन, लेट मी सी योर हैंड्स इफ यू आर अंडरस्टैंडिंग एवरीथिंग, लेट मी सी योर हैंड्स इफ यू आर अंडरस्टैंडिंग एवरीथिंग फास्ट। दैट इज ओके, गुड एनफ, ठीक है, बहुत अच्छी बात है, ठीक है। तो इस तरीके से इसका सेकंड पार्ट है, और उसका सेकंड पार्ट भी डिस्कस कर लेते हैं, राइट, कोई बात नहीं, थोड़े कम क्वेश्चन डिस्कस करें बट जो करें वो कंप्लीटली करें। तो आइए इसका सेकंड पार्ट भी डिस्कस कर लेते हैं, ये जो क्वाड्रेटिक वाला पार्ट रह गया था ये इसको भी देख लेते हैं। सो मैं इतना इरेज कर दूं, कुछ मिस तो नहीं हो जाएगा, चलो इसको मैं नीचे खिसका देता हूँ, सो दैट वी कैन, अगर कुछ चाहिए हो तो एक्सप्रेशन हमारे पास अवेलेबल हो। सो लेट सी, ये दिस वॉज द एक्सप्रेशन, मैं इसको यहाँ पे सॉल्व करता हूँ, लेट मी यूज अ ब्लू इंक हियर, दिस इज 3x प्लस 7, इसका मैं जब स्क्वायर करूंगा मुझे क्या मिलने वाला है, 4x स्क्वायर प्लस 9, और जब मैं 2 टाइम्स करूंगा तो 4 3 12, इट इज कमिंग आउट टू बी 12x। सो आपके पास जो एक्सप्रेशन आ रहा है दिस इज 4x स्क्वायर, इस साइड लेके आओगे ये हो जाएगा 9x, और इसको इधर लेके आओगे ये हो जाएगा 2, ठीक है। आप जब इसको फैक्टराइज करेंगे आपको यहाँ पे क्लियरली दिख रहा है क्या हो जाएगा सर, इसमें भी दोनों वैल्यू नेगेटिव आ रही है सर। अगर दोनों वैल्यू नेगेटिव आ रही है तो हम बोलेंगे नो रियल सॉल्यूशन एग्जिस्ट, मेरी बात समझ में आ रही है आपको, ठीक है। यस सर, यस सर। अगर दोनों वैल्यू एक्स की दो वैल्यूज आ रही है आपके पास, अगर आप ध्यान से देख रहे हैं यहाँ पे आपको एक्स की दो वैल्यू मिल रही होगी, एक आपको मिलेगी एक्स इज इक्वल टू ये आ जाएगा -1/4, 8 और 1 यानी कि 8/4 और 1/4 विद अ नेगेटिव साइन, यानी कि -2 और -1/4 आ रहा होगा शायद, ठीक है। यहाँ पे जो सॉल्यूशन आपके पास आ रहा होगा ये आ रहा होगा -2 और -1/4। अब ये वैल्यू रखने पे यहाँ अंदर कहीं पे भी नेगेटिव नहीं आना चाहिए, क्या -1/4 पे नेगेटिव आ रहा है, मुझे नहीं लगता बेटा, ये तो पॉजिटिव आना चाहिए। लेट्स सी, अगर मैं -2 रखता हूँ तो ये तो नहीं चलेगा बिकॉज ये यहाँ पे माइनस कर दे रहा है, बट -1/4 तो ये, दिस इज पॉजिटिव, दिस इज ऑल्सो पॉजिटिव, दिस इज ऑल्सो पॉजिटिव, सो -1/4 इज अ सॉल्यूशन, क्या प्रॉब्लम है, कोई भी चीज नेगेटिव नहीं आ रही है, वैल्यू रखने x is equal to -1/4 रखने पे अगर सारी चीजें पॉजिटिव आ रही हैं तो वहां पे लॉग की कोई भी प्रॉपर्टी वायलेट नहीं हो रही है, एंड हेंस वी विल से दैट x is equal to -1/4 is a solution for this, okay? Okay, sir. Right. So children, I'll stop it here, right? इससे और आगे मैं ये सारे PDF आपको फॉरवर्ड कर दूंगा, जहां कहीं भी मेरे पास आंसर्स थे मैंने आंसर्स लिखे हैं, और जहां पे आपको कंफ्यूजन होगी जो मेरे रेगुलर स्टूडेंट है वो तो रेगुलर क्लास में पूछ लेंगे, और बाकी बच्चे अगर चाहें तो मुझे स्क्रीनशॉट भेजना, मैं कोशिश करूंगा कि आप तक सॉल्यूशन पहुंच जाए, ठीक है। So thank you. It was a wonderful discussing things with you, right, on a Sunday, and.